the subject is SQA, that is software quality assurance. This is one of the interesting, and I can say one of the simple subject in your semester six, right? In the earlier semester, you just tell me, in the earlier semester, you have already studied software engineering? Yes, sir. Okay. Have you already studied fundamentals of testing or software testing? Yes, sir. Yes or no, fast. Yes, sir. Yes or no, baki log? Yes, sir. Okay. Yes, sir. So if you have, if you know the basic fundamental concept of software engineering and a fundamental concept of software testing, so this subject is basically a combination of software engineering and software testing, right? And this is one of the most simplest subject in your semester six. So in the first session, we will just go through the syllabus and what are the content we will be going to study in the entire semester, in each and every chapter wise, module wise, you can see unit wise, right? So I hope that ki agar apun parallelly main jab yahan padhaunga to thoda thoda aap likhenge, koi problem nahi hai. Yes sir. Pakka? Yes sir. Chalo, notebook aapke paas hoga, pen aapke paas hoga, फटाफट मॉड्यूल के नाम लिख देंगे अपन, राइट? चलो, यूनिट नंबर वन, यूनिट नंबर वन. इसमें टोटल अपने को 5 यूनिट्स पढ़ने हैं, जिसमें से यूनिट नंबर वन है अपना इंट्रोडक्शन टू क्वालिटी. इंट्रोडक्शन टू क्वालिटी एंड सॉफ्टवेयर क्वालिटी. That is unit number one. Next, unit number two is fundamentals of testing. Then unit number three is unit testing. Then unit number four is software verification and validation. Software verification and validation and V-test model. Module number five is levels of testing and special test. ठीक है, so total अपने पास SQA में 5 यूनिट है. एंड अगर यूनिट के नाम अगर पढ़ोगे या देखोगे तो आपको खुद को तुरंत पता चल जाएगा कि आउट ऑफ 5 यूनिट्स फंडामेंटल्स ऑफ टेस्टिंग इट इज बिलोंग्स टू सॉफ्टवेयर टेस्टिंग. यूनिट टेस्टिंग इट सेल्फ इज अ सॉफ्टवेयर टेस्टिंग. Then verification and validation is one of the software testing method, and the levels of testing and special test, right? So ye jo module number 2, 3, 4, 5 hai, they are basically belongs to software testing. And jo first module hai, that is introduction to quality and software quality, correct hai? Chalo, ab apne ko kya padhna hai, kaise padhna hai, har topics mein kya kya padhna hai. पहले तो ये यूनिट के नाम लिख दिए आपने नोटबुक में. यस अब चलो मुझे बताओ, अभी आपने ही बताया कि सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के फंडामेंटल्स एंड सॉफ्टवेयर टेस्टिंग के फंडामेंटल्स आपने पढ़े, तो मेरा सबसे पहला क्वेश्चन है कि चलो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग से ज्यादा आपको अपने को सॉफ्टवेयर टेस्टिंग की जरूरत है यहाँ सॉफ्टवेयर क्वालिटी एश्योरेंस में. तो जस्ट मुझे चेक करने दो विद इन 2 to 3 मिनट्स कि सॉफ्टवेयर टेस्टिंग में आपने क्या क्या पढ़ा था और आपको क्या क्या याद है. ठीक है, मैं थोड़ा रिवाइज करूंगा ताकि मुझे पता चल जाएगा कि अपने को कितने डेप्थ तक जाना पड़ेगा सॉफ्टवेयर टेस्टिंग में, राइट? चलो अब मुझे बताओ
कि सॉफ्टवेयर टेस्टिंग, व्हाट इज सॉफ्टवेयर टेस्टिंग, कैन एनीवन टेल मी, या व्हाट वी विल बी डूइंग इन सॉफ्टवेयर टेस्टिंग? वी आर टेस्टिंग द सॉफ्टवेयर. करेक्ट है. इन सॉफ्टवेयर टेस्टिंग वी आर गोइंग टू टेस्ट द सॉफ्टवेयर. करेक्ट. यस. एनी अदर डेफिनेशन? फाइंडिंग ऑफ द एरर. फाइंडिंग ऑफ द एरर. Finding of the error, okay. Ultimate goal of software testing is to finding out the error, correct है? हाँ, जैसे ऊपर क्योंकि अवेलेबल इनफॉरमेशन. जोर से बेटा. पर नई डिजाइन आई है ना, तो बहुत से पसंद पड़. जोर से बेटा. Finding the bugs which make create a worst case. आपका नाम क्या बेटा? माहिनूर. अच्छा, बहुत अच्छा डेफिनेशन बताया इसने. अभी देखो, फाइंडिंग आउट द बग्स करेक्ट है, प्रेजेंट इन द सॉफ्टवेयर. करेक्ट. करेक्ट. यस. एनी अदर डेफिनेशन? सर, चेकिंग वेदर अ सॉफ्टवेयर कैन वर्क विद इन द स्पेसिफाइड रिक्वायरमेंट्स. करेक्ट बेटा. द अल्टीमेट गोल ऑफ सॉफ्टवेयर टेस्टिंग इज टू चेक वेदर द कस्टमर रिक्वायरमेंट्स are fulfilled by the software or not. Because ultimately, if you want to develop a software, your first target should be satisfy the end user's requirement. Without satisfying end user requirements, you cannot say that your software is successful. Ultimately, थोड़े time के बाद बोलेंगे कि when you say a software is a quality software, या एनी सॉफ्टवेयर इज सेट टू बी क्वालिटी सॉफ्टवेयर, ऐसे कब बोलेंगे? तो क्वालिटी सॉफ्टवेयर के जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, उसमें से एक कैरेक्टरिस्टिक ये है कि सॉफ्टवेयर शुड सेटिस्फाई ऑल द यूजर रिक्वायरमेंट्स, या ऑल द रिक्वायरमेंट्स ऑफ यूजर विच आर मेंशनड इन द रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन डॉक्यूमेंट, दैट शुड बी सेटिस्फाइड बाय द सॉफ्टवेयर आफ्टर द कंप्लीट डेवलपमेंट ऑफ द सॉफ्टवेयर. एंड एक बच्ची ने जो बोला मुझे कि सर, फाइंड आउट द बग्स. करेक्ट है बेटा. व्हेन यू आर कंसिडरिंग द सॉफ्टवेयर टेस्टिंग शुड बी कंप्लीटेड या शुड बी कंडक्टेड in a coding or after coding phase of the software development, then you can say that ki the purpose of testing is to find out the bugs. But beta, ye jo 5 ke 5 module hai, usme se sabse important, sabse shuruaat mein, starting mein aaj main kya batane wala hu, that is module number 4 ka kaam hai, software verification and validation. And usme jo model hai, that is V model. Because in the last semester project management or in software engineering, you already studied the process development model, software lifecycle development model, jisko aap SDLC bolte थे, आपने वॉटरफॉल मॉडल पढ़ा, आपने लीनियर डेवलपमेंट मॉडल पढ़ा, आपने प्रोटोटाइप मॉडल पढ़ा, रैड मॉडल पढ़ा, इंक्रीमेंटल मॉडल पढ़ा, स्पाइरल मॉडल पढ़ा, राइट, ऑल स्टैटिक डायनामिक मॉडल आपने पढ़े, आपने उसमें वी मॉडल पढ़ा क्या? तो अब अपने को सॉफ्टवेयर क्वालिटी एश्योरेंस में शुरुआत ही वी मॉडल से करना है. बिकॉज V मॉडल और लीनियर सिक्वेंशियल डेवलपमेंट मॉडल या बाकी जितने भी मॉडल अपन ने पढ़े, उसमें से बेसिक डिफरेंस अगर आपको आइडेंटिफाई करने बोलेंगे, तो द बेसिक डिफरेंस इज द टेस्टिंग. मतलब अगर आपने जो भी ट्रेडिशनल सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के प्रोसेस मॉडल देखे रहेंगे, तो उसमें सॉफ्टवेयर टेस्टिंग ये एक फेज है, और उसी फेज में आपको सॉफ्टवेयर का टेस्टिंग करना पड़ता है. बट वी मॉडल क्या बोलता है भाई? वी मॉडल बोलता है सॉफ्टवेयर टेस्टिंग इज नॉट ओनली एन एग्जीक्यूशन बेस्ड एक्टिविटी. मतलब सॉफ्टवेयर को टेस्ट करना मतलब एग्जीक्यूट करके चेक करना उसमें कोई एरर है कि नहीं, या वो कस्टमर के सारे रिक्वायरमेंट सेटिस्फाई करता है कि नहीं, इतना ही सॉफ्टवेयर टेस्टिंग नहीं होता. दैट मीन्स अ सॉफ्टवेयर टेस्टिंग इज नॉट ओनली एन एग्जीक्यूशन बेस्ड एक्टिविटी, रादर software testing must be conducted in each and every phase of the software development. Number one,
So if the software testing is conducted in each and every phase, that means the software tester or testing team must be present in the development of the software from day one, because software testing starts with day one. Yeah, software testing should start with at the early stage of development, because ऐसा क्यों? क्योंकि एक फंडामेंटल प्रिंसिपल है सॉफ्टवेयर टेस्टिंग का, जो बोलता है कि अगर सॉफ्टवेयर में एरर्स जितने जल्दी मिलेंगे उतना ही उसको एलिमिनेट करने के लिए लगने वाला टाइम, दैट इज ड्यूरेशन, एफर्ट एंड कॉस्ट इज मिनिमम, बराबर है। और जितने ही सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में एरर लेट मिलेंगे उनको एलिमिनेट करने के लिए लगने वाला ड्यूरेशन, मतलब टाइम, एफर्ट एंड कॉस्ट बढ़ते चला जाएगा। तो भाई तुम पैरेलली डेवलपमेंट एक्टिविटी भी करो एंड टेस्टिंग भी करो। अब एक बच्ची ने अपने को बोला था, क्या बोला था सर? बग को फाइंड करना। तो आप बोलोगे सर जब तक मैं कंप्यूटर का प्रोग्राम ही नहीं लिखता तब तक मैं कैसे टेस्ट कर सकता हूं? मतलब अभी तक अपने को जो पता था सॉफ्टवेयर टेस्टिंग इज एन एग्जीक्यूशन बेस्ड एक्टिविटी, बट एक्चुअल ऐसा नहीं है। अपन यहां पढ़ेंगे सॉफ्टवेयर टेस्टिंग इज नॉट ओनली डायनामिक एक्टिविटी, क्योंकि आपको इतना पता है स्टैटिक और डायनामिक में क्या फर्क होता है। आप स्टैटिक को एग्जीक्यूशन बेस्ड बोलते हो, बराबर ना, या स्टैटिक प्रोग्राम को क्या बोलते हो आप? कभी बोलते हो स्टैटिक प्रोग्राम, बराबर। एंड डायनामिक प्रोग्राम कब बोलते हो? प्रोग्राम को डायनामिक कब बोलेंगे? जब आप रन टाइम पे करेंगे, बराबर है। इसका मतलब सॉफ्टवेयर टेस्टिंग में आप कभी भी पूरा प्रोग्राम रन करके ही चेक करोगे, ऐसा नहीं होता। तो टेस्टिंग में दो टाइप के टेस्टिंग होते हैं, एक तो स्टैटिक टेस्टिंग जहां आपको प्रोग्राम रन करने की जरूरत नहीं है। बिकॉज ऐसे क्यों बोल रहा हूं मैं? सी सिंपल, व्हाट आर द सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट फेजेस? रिक्वायरमेंट गैदरिंग, सिस्टम एनालिसिस, डिजाइन, कोडिंग, टेस्टिंग, डिप्लॉयमेंट एंड मेंटेनेंस, करेक्ट है। आप बोलोगे सर आपने ही बोला था हमको लास्ट सेमेस्टर में व्हाट वी विल डू इन रिक्वायरमेंट एनालिसिस। आपने बोला था इन रिक्वायरमेंट एनालिसिस डेवलपर एस्टैब्लिश एन इफेक्टिव कम्युनिकेशन विद द स्टेक होल्डर कस्टमर एंड ट्राई टू एक्सेप्ट ऑल पॉसिबल रिक्वायरमेंट फ्रॉम देम एंड प्रिपेयर रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन डॉक्यूमेंट। सो द रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन डॉक्यूमेंट कंसिस्ट ऑफ ऑल इम्प्लिसिट, एक्सप्लिसिट एज वेल एज द कस्टमर रिक्वायरमेंट्स, करेक्ट है। अगर रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन डॉक्यूमेंट में सिस्टम के इम्प्लिसिट रिक्वायरमेंट होते हैं, एक्सप्लिसिट रिक्वायरमेंट होते हैं, कस्टमर के इनपुट्स होते हैं, रिक्वायरमेंट्स होते हैं फ्रॉम द सॉफ्टवेयर, तो सर आप इसको टेस्ट करोगे? अगर आप बोलते हो कि टेस्टिंग डे वन से होता है, तो अब सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन इज अ डॉक्यूमेंट, डिजाइन इज अ एल्गोरिदम, डिजाइन मे कंसिस्ट ऑफ एल्गोरिदम, मे कंसिस्ट ऑफ फ्लो चार्ट, मे कंसिस्ट ऑफ एनी डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन, जहां कोडिंग का कोई पार्ट ही नहीं है, कंप्यूटर प्रेजेंट ही नहीं है, और फिर भी आप उसको बोलते हो कि आपको टेस्टिंग करना है, तो ये कौन सा टाइप का टेस्टिंग है? यस, ये टेस्टिंग विदाउट एग्जीक्यूशन, मतलब इट इज अ स्टैटिक टेस्टिंग। सो व्हाट आर द वेरियस मेथड, व्हाट आर द वेरियस टेक्निक्स जो आपको स्टैटिक टेस्टिंग में पढ़ने हैं? यहां दे आर कॉल्ड एज रिव्यू, दे आर कॉल्ड एज टेक्निकल रिव्यू, दे आर कॉल्ड एज वॉक थ्रू, दे आर कॉल्ड एज इंस्पेक्शन। सो इंस्पेक्शन, रिव्यू, वॉक थ्रू आर द स्टैटिक टेस्टिंग टेक्निक्स जो आपके सॉफ्टवेयर को विदाउट एग्जीक्यूट करके भी चेक किया जाता है। एंड सेकेंड जो पार्ट आएगा टेस्टिंग का, दैट इज द डायनामिक टेस्टिंग, जहां आपने सॉफ्टवेयर टेस्टिंग में एक्चुअल पढ़ा होगा व्हाइट बॉक्स टेस्टिंग, ब्लैक बॉक्स टेस्टिंग, ग्रे बॉक्स टेस्टिंग, यूनिट टेस्टिंग, इंटीग्रेशन टेस्टिंग, सिस्टम टेस्टिंग, एक्सेप्टेंस टेस्टिंग, वैलिडेशन टेस्टिंग, ये सब डायनामिक टाइप के टेस्टिंग होते हैं, जहां आपको सॉफ्टवेयर को एग्जीक्यूट मतलब रन करके देखना पड़ता है। पहला कि उसमें कोई एरर नहीं है, दूसरा वो हमेशा एरर फ्री परफॉर्मेंस देगा, तीसरा कस्टमर के या रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन डॉक्यूमेंट के सारे रिक्वायरमेंट उसमें सेटिस्फाई करने चाहिए, राइट। तो अपने को यहां अपने को स्टैटिक टेस्टिंग टेक्निक भी पढ़ना है, डायनामिक टेस्टिंग टेक्निक भी पढ़ना है। किसी ने तो हैंड रेस किया था, आई थिंक, करेक्ट? किसने हैंड रेस किया था बेटा? एनी डाउट, एनी क्वेरी?
Yes. No, sir. नहीं ना, ओके चलो ठीक है. यस, तो अभी अपने को, अच्छा ठीक है, किसी ने नहीं कहा ठीक. हाँ, तो सॉफ्टवेयर क्वालिटी अश्योरेंस में अपन स्टार्ट करेंगे वेरिफिकेशन एंड वैलिडेशन. द नेम इंप्लाइज वेरिफिकेशन इज अ स्टैटिक टेस्टिंग टेक्निक, वैलिडेशन इज अ डायनामिक टेस्टिंग टेक्निक, बराबर. तो अब अपन शुरू करेंगे वी मॉडल से. वी मॉडल में क्या होता है, ठीक है. अब चलो एक बार रिवाइज करता हूँ कि पांच मॉड्यूल है, पांच मॉड्यूल में अपने को और क्या क्या पढ़ना है, फिर तुम मुझे बताओ उसमें से कौन से फंडामेंटल कंसेप्ट आपने सुने हैं. मैं ये नहीं पूछ रहा हूँ आपको पूरे आते हैं, मैं ये पूछ रहा हूँ कि ये आपका फर्स्ट टाइम है क्या वो सुनने का, बस उतना आंसर चाहिए. पढ़ाऊंगा मैं सब पूरा, ठीक है. अब पहला जो यूनिट है इंट्रोडक्शन टू क्वालिटी. चलो अब इंट्रोडक्शन टू क्वालिटी में अपने को क्या पढ़ना है रे, अपने को पढ़ना है व्हाट इज क्वालिटी, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ क्वालिटी, व्हाट आर द पैरामीटर्स और कोर कंपोनेंट्स ऑफ क्वालिटी, व्हाट आर द फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स ऑफ क्वालिटी, व्हाट आर द प्रिंसिपल्स ऑफ क्वालिटी, व्हाट इज SQM, व्हाट इज सॉफ्टवेयर क्वालिटी मैनेजमेंट एंड द इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ सॉफ्टवेयर क्वालिटी, राइट. अब सिंपल एग्जाम्पल देता हूं, करेक्ट है. क्वालिटी सॉफ्टवेयर, कब बोलोगे आप किसी भी सॉफ्टवेयर को कि वो क्वालिटी सॉफ्टवेयर है, बोलो. एनी सॉफ्टवेयर, जिसमें से एक मैंने ऑलरेडी बता दिया आपको, चलो मैं ही बताता हूं, आप शांत रहो. व्हेन यू से अ सॉफ्टवेयर इज अ क्वालिटी सॉफ्टवेयर, सिंपल. कोई भी चीज अगर मैं यूज करता हूं और मुझे लगता है वो क्वालिटी है, उसमें क्वालिटी है, करेक्ट है, तो मैं कब बोलूंगा सॉफ्टवेयर को क्वालिटी सॉफ्टवेयर. सिंपल डेफिनेशन देखो, एनी सॉफ्टवेयर इज सेड टू बी अ क्वालिटी सॉफ्टवेयर इफ इट सैटिस्फाइज टू बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स. नंबर एक, आप सॉफ्टवेयर को कोई भी पॉइंट ऑफ टाइम पे, कोई भी एनवायरमेंट पे, कोई भी प्लेटफॉर्म पे एग्जीक्यूट करोगे, हमेशा एरर फ्री परफॉर्मेंस देगा. क्या बोला मैंने, सॉफ्टवेयर को आप कोई भी पॉइंट ऑफ टाइम पे, कोई भी प्लेटफॉर्म पे एग्जीक्यूट करोगे, यू विल ऑलवेज गेट अ quality response, always error-free performance from the software. Number dusra, whenever you execute the software, software will always, yeah, software should always satisfy all the customer requirements or all the requirements which are mentioned in the requirement specification document. Khatam, simple. तो सॉफ्टवेयर क्वालिटी की दो सिंपल कैरेक्टरिस्टिक्स है, कोई भी पॉइंट ऑफ टाइम पे, कोई भी प्लेटफॉर्म पे, जब भी आप उसको एग्जीक्यूट करो, हमेशा एरर फ्री परफॉर्मेंस देना चाहिए, मतलब ही उसमें कोई एरर, बग, डिफेक्ट, फॉल्ट, फेल्यूअर नहीं होना चाहिए. एंड दूसरा भाई, जिस काम के लिए उसको बनाया है, कस्टमर के रिक्वायरमेंट्स को सेटिस्फाई करने के लिए, तो वो उसने करने चाहिए, तब मैं बोलूंगा सॉफ्टवेयर को क्वालिटी सॉफ्टवेयर है. एंड व्हाट आर द फीचर, व्हाट आर द पैरामीटर्स ऑफ क्वालिटी सॉफ्टवेयर, मतलब अच्छे सॉफ्टवेयर में कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए, कौन से पैरामीटर होने चाहिए, तो देयर आर एन नंबर ऑफ पैरामीटर्स लाइक यूजेबिलिटी, मेंटेनेबिलिटी, अवेलेबिलिटी, रिलायबिलिटी, फ्लेक्सिबिलिटी, पोर्टेबिलिटी, सिक्योरिटी. ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स अच्छे क्वालिटी सॉफ्टवेयर में होने चाहिए, करेक्ट है. अब अगर सिंपल बोलेंगे आप क्वालिटी को कैसे डिफाइन करेंगे, तो क्वालिटी को डिफाइन, क्वालिटी जो ये वर्ड है ना, ये वर्ड ऐसा है कि जैसे एग्जांपल, अभी मैं टीचर हूं, आप स्टूडेंट हो, करेक्ट है. अब मेरे एस्पेक्ट में क्वालिटी का वर्ड अलग होगा. सपोज अभी मैं आपको पढ़ा रहा हूं, तो मैं ये बोलूंगा कि मैं कब बच्चों को क्वालिटी दे रहा हूं, जब मैं पढ़ा रहा हूं उसमें से सिलेबस के सारे कंटेंट क्लियर हो रहे हैं, और मैं जो भी हर एक चीज बोल रहा हूं वो स्टूडेंट्स को 100% समझ में आ रही है, तो मैं बोलूंगा अपना डिलीवरी, कंटेंट डिलीवरी, लेक्चरिंग क्वालिटी है. अब तुम्हारे पर्सपेक्टिव में देखेंगे, तुम बोलेंगे क्वालिटी टीचर कब होना चाहिए, या क्वालिटी टीचर के पास क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए. नंबर एक, उन्होंने सिलेबस के कंटेंट को सारे कंप्लीट करने चाहिए, बेसिक रिक्वायरमेंट है. सेकेंड, जो भी टीचर बोल रहा है वो हमको समझना चाहिए,
बराबर है, यूनिक स्टाइल ऑफ टीचिंग होनी चाहिए और कंसेप्ट को समझाने के लिए जो सराउंडिंग या कंसेप्ट को समझाने के लिए जो सपोर्टिव न्यूमेरिकल्स होते हैं या सपोर्टिव कंसेप्ट होते हैं वो इतने सिंपल हो कि हमको कंसेप्ट बहुत अच्छे से समझ में आएगा। तो इसीलिए जितने भी स्टेक होल्डर्स रहेंगे सॉफ्टवेयर के, हर एक के पर्सपेक्टिव में क्वालिटी का डेफिनेशन अलग अलग होगा। बट जेनरिक डेफिनेशन क्वालिटी का क्या है वो मैं तुमको बता देता हूं। पहला जेनरिक डेफिनेशन फॉर क्वालिटी इज फिटनेस फॉर यूज। क्या है नंबर एक? क्वालिटी इज फिटनेस फॉर यूज। दूसरा, व्हाट इज क्वालिटी? इट इज कॉन्फॉर्मेंस टू स्पेसिफिकेशन। इट इज कॉन्फॉर्मेंस टू स्पेसिफिकेशन। नंबर तीसरा, क्वालिटी इज अ जजमेंट और quality is a judgment or perception of the customer or user about the attribute of a product. Correct है? जब डिटेल सिलेबस में जाएंगे तो और साथ साथ डेफिनेशन देखेंगे। कस्टमर के परस्पेक्टिव में क्वालिटी क्या होता है, राइट? डेवलपर के परस्पेक्टिव में सॉफ्टवेयर क्वालिटी क्या होता है, स्टेक होल्डर्स जो अवेलेबल है सॉफ्टवेयर के लिए उनके परस्पेक्टिव में क्वालिटी का डेफिनेशन क्या है। तो फर्स्ट जो चैप्टर है उसमें आपको क्या पढ़ना है, व्हाट इज क्वालिटी, व्हाट आर द पैरामीटर्स ऑफ क्वालिटी, व्हाट आर द फीचर कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ क्वालिटी, व्हाट इज क्वालिटी सॉफ्टवेयर, क्वालिटी मैनेजमेंट, प्रिंसिपल्स ऑफ क्वालिटी, ये सब बेसिक कंसेप्ट आपको पढ़ने हैं चैप्टर नंबर वन में, यूनिट नंबर वन आप जिसको बोलते हो। जो सेकेंड है मेरा ये चला गया क्या? हेलो, मेरा स्क्रीन दिख रहा है आपको ना? यस सर। हां यस सर। ओके। द सेकंड यूनिट इज अ फंडामेंटल। सर चला गया। हाँ। मुझे यहाँ दिखा वो पता नहीं, वो आ रहा है, कनेक्ट हो रहा है, बट मेरा वॉइस तो आ रहा है, आवाज आ रहा है, बराबर राइट? यस सर। यस सर। द सेकंड मॉड्यूल, सेकंड यूनिट इज अ फंडामेंटल्स ऑफ टेस्टिंग, राइट? Fundamentals of testing. So this is very basic unit of software testing. Correct है? इसमें अपने को क्या क्या पढ़ना है? What is testing? Why testing is necessary? What is psychology behind testing? What are the principles of testing? Testing during software development life cycle. What are the test cases? What are the test strategy? What are the test policy? And what are the different types of testing? चलो अब मैं आता हूं, एक सेकेंड। यस, अब मैं आता हूं सेकेंड मॉड्यूल के कंसेप्ट के ऊपर, राइट? एक सेकेंड, लैपटॉप से कनेक्ट करता हूं। Yes. So the second module is fundamentals of testing, right? चलो अब मेरे क्वेश्चन का आंसर दो। सॉफ्टवेयर टेस्टिंग में आपने तो बता दिया मुझे कि डेफिनेशन ऑफ टेस्टिंग पढ़ा, और क्या क्या पढ़ा? यस बेटा, और क्या क्या पढ़ा? यस, अरे मेरा आवाज आ रहा बेटा? यस सर। हाँ बोलो। और कौन सा टर्म्स पता है आपको टेस्टिंग का? यूनिट टेस्टिंग। यस, यूनिट टेस्टिंग। बेटा व्हाट इज यूनिट टेस्टिंग आप बता सकते हो? मतलब कौन से कैटेगरी के अंडर आता है? यस, चलो ठीक है, नो प्रॉब्लम। यूनिट टेस्टिंग और रिग्रेशन टेस्टिंग। यस, रिग्रेशन टेस्टिंग करेक्ट है। और ऑटोमेशन।
Yeah. The basic two types of testing. One is manual. Second is automation. Correct. Yes. Unit testing, integration testing, automation testing done. Correct. अच्छा चलो मैं आपको सिंपल क्वेश्चन पूछता हूँ. कोशिश करो. Can you define the term? Can you define the term? Error, defect, fault, failure और bug. क्या आप इसको define कर सकते हो? Yes. Screen sharing on करो please. होस्ट सर, होस्ट मैडम, क्या हुआ सर? स्क्रीन शेयरिंग ऑन करो प्लीज. मेरा वो लैपटॉप का कनेक्शन गया था ना, मैं दो डिवाइसेस पे, एक पे ऑडियो एक पे वीडियो, तो स्क्रीन शेयरिंग नहीं हो रहा ना. है आपको ऑप्शन? नहीं है अभी. अभी जहां मैं इन हुआ ना उसमें. ओके ओके एक मिनट. गूगल लॉगिन है देखो मेरे, गूगल का एक एंड. हाँ अभी देखिए हो गया. यस यस यस. यस चलो बताओ बेटा. यस कैन यू डिफाइन या कैन यू डिफरेंशिएट बिटवीन द टर्म एरर, बग, डिफेक्ट, फेल्यूअर एंड फॉल्ट? क्या बोला मैंने? एरर, बग, डिफेक्ट, फेल्यूअर एंड फॉल्ट. कि ये पांचों सेम है या इनमें कुछ डिफरेंस है थोड़ा थोड़ा? यस थोड़ा सा डिफरेंस होगा. थोड़ा सा डिफरेंस होगा. यस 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 बेटा करेक्ट. डिफरेंस होगा करेक्ट. चलो ठीक है. तो क्या डिफरेंस हो सकता है? रफ आइडिया. डिफेक्ट सर मतलब कि एकदम ही काम का नहीं है, डिफेक्ट है उसमें. और एरर कुछ हम उसको सॉल्व कर सकते हैं. करेक्ट. मिस्टेक इन कोडिंग कैन बी कॉल्ड एज एरर. ओके ओके करेक्ट है. चलो ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं. अच्छी अच्छी कोशिश. अब मैं बताता हूं. मुझे बताओ सबसे पहला पांच टर्म है ना अपनी. सबसे पहला टर्म आएगा फेल्यूअर. व्हाट डू यू मीन बाय सॉफ्टवेयर फेल्यूअर? आप सॉफ्टवेयर फेल हो गया ऐसे कब बोलते हो? सिंपल सिंपल एकदम बेसिक. फॉरगेट अबाउट सॉफ्टवेयर. फॉरगेट अबाउट सॉफ्टवेयर सर. काम करना बंद हो जाता है. बहुत सारे काम बिल्कुल नहीं कर सकता. करेक्ट है करेक्ट है. ओके अब सिंपल एग्जांपल देता हूं, नॉन टेक्निकल एग्जांपल. ठीक है अभी आप भी एकेडमिक्स में हो, मैं भी एकेडमिक्स में हूं. एकेडमिक्स का जो सिलेबस है, एवरीथिंग जो स्ट्रक्चर है, इट इज सेट बाय द यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई. करेक्ट है. तो यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई ने जब एकेडमिक्स का तुम्हारा सिलेबस सेट किया था तो उसमें कंडीशन लिखा हुआ है. कंडीशन क्या है? इट इज रिलेटेड टू एग्जाम. अब मुझे बताओ कोई भी स्टूडेंट एक्स वाई जेड ये पास है बराबर, ऐसा कब बोलते हैं? या ये फेल है ऐसा कब बोलते हैं? बताओ. जैसे सपोज जे एसक्यूए का एग्जांपल लेते हैं. एसक्यूए सपोज 80 मार्क का पेपर है राइट. तो बच्चे का रिजल्ट आ गया तो बच्चे का रिजल्ट यूनिवर्सिटी में पास है यूनिवर्सिटी में फेल है, ऐसा यूनिवर्सिटी कब डिक्लेयर करेगी? सादा एग्जाम्पल. तो सारे सब्जेक्ट्स क्लियर होंगे तो पासिंग मार्क्स मिलेंगे तब पास है. पासिंग से कम मिलेंगे तो फेल. करेक्ट है करेक्ट है एकदम करेक्ट. इसका मतलब पासिंग मार्क्स कहाँ लिखे हुए हैं कि 80 में से 32 को पास है, ऐसा किधर लिखा है? चेक किया जाता है सर. हुआ है ऐसा लिखा हुआ? यस लिखा हुआ है सिलेबस में लिखा हुआ है जो स्कीम आता है उसमें लिखा हुआ है करेक्ट. अब यही बात अगर सॉफ्टवेयर के बारे में करेंगे, यही बात सॉफ्टवेयर के बारे में करेंगे तो सॉफ्टवेयर ने क्या करना चाहिए और सॉफ्टवेयर ने क्या नहीं करना चाहिए ये कहां लिखा होता है? रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन डॉक्यूमेंट.
करेक्ट है, बिकॉज रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन डॉक्यूमेंट का मतलब ही क्या है कि सॉफ्टवेयर ने कौन से रिक्वायरमेंट सेटिस्फाई करने चाहिए वो लिखा रहता है, बराबर। जैसे यूनिवर्सिटी yes. के सिलेबस में लिखा है 80 में से 32 आया तो पास, तो इफ द रिजल्ट ऑफ अ स्टूडेंट या मार्क्स ऑफ अ स्टूडेंट इज लेस देन 32 डिक्लेयर्ड एज अ फेल, अगर मार्क्स ग्रेटर देन इक्वल टू 32 डिक्लेयर्ड एज अ पास, मतलब स्टूडेंट्स के मार्क्स एज पर एक्सपेक्टेड मार्क्स से कम है तब वो फेल होगा, अदरवाइज वो पास होगा, करेक्ट है। Yes, तो सॉफ्टवेयर की बात करेंगे, व्हेन यू से अ सॉफ्टवेयर इज फेल, सॉफ्टवेयर फेल्यूअर या सॉफ्टवेयर फेल होता है मतलब जो एक्सपेक्टेड है और जो एक्चुअल है उसमें डिस्क्रिपेंसी है। इफ देयर इज अ डिस्क्रिपेंसी बिटवीन द एक्चुअल रिजल्ट एंड द एक्सपेक्टेड रिजल्ट देन यू कैन से दैट द सॉफ्टवेयर इज फेल, मतलब सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन में लिखा है कि सॉफ्टवेयर ने क्या क्या करना चाहिए, अगर उसमें से एक भी फीचर, एक भी कैरेक्टरिस्टिक्स, एक भी रिक्वायरमेंट सॉफ्टवेयर में सेटिस्फाई नहीं होता है तो वो सॉफ्टवेयर का फेल्यूअर है, करेक्ट है। मैं और दूसरा बोलता हूं पॉइंट इंपॉर्टेंट है वो, सपोज रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन डॉक्यूमेंट में 10 रिक्वायरमेंट लिखा हुआ है बट सॉफ्टवेयर 11 रिक्वायरमेंट सेटिस्फाई करता है, इसका मतलब सॉफ्टवेयर अच्छा सॉफ्टवेयर नहीं, क्यों? क्योंकि सॉफ्टवेयर ने वही करना चाहिए जो रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन में लिखा है जिसके लिए उसको बनाया गया है, एज वेल एज ऐसा नहीं करना चाहिए जो रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन में नहीं लिखा। अगर सॉफ्टवेयर ऐसा करता है जो रिक्वायरमेंट में नहीं लिखा मतलब सॉफ्टवेयर इज मिसबिहेविंग, तो वो सॉफ्टवेयर का मिसबिहेवियर है, तो प्योर डेफिनेशन है सॉफ्टवेयर फेल्यूअर का इफ देयर इज एनी डिस्क्रिपेंसी, वेदर इट इज पॉजिटिव डिस्क्रिपेंसी, वेदर इट इज नेगेटिव डिस्क्रिपेंसी, इफ देयर इज एनी डिस्क्रिपेंसी बिटवीन the actual and the expected result, if the software is not fulfilling some of the or any of the requirement from requirement specification document, it is a failure of software. ठीक है, देखो failure समझा, आगे जाता हूं। Software fail क्यों होता है? सॉफ्टवेयर फेल होता है बेटा, एक बच्चे ने बताया था फॉल्ट के बारे में, बताता हूं अभी, देखो सॉफ्टवेयर फेल होता है बिकॉज ऑफ faults प्रेजेंट इन द सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर तभी फेल होगा जब सॉफ्टवेयर में फॉल्ट होता है, लिंक देखो सॉफ्टवेयर फेल हुआ क्योंकि उसमें फॉल्ट है, सॉफ्टवेयर में फॉल्ट क्यों है? बिकॉज ऑफ एरर और डिफेक्ट प्रेजेंट इन द सॉफ्टवेयर, ठीक है। सॉफ्टवेयर फेल क्यों होता है? बिकॉज ऑफ फॉल्ट प्रेजेंट इन द सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर में फॉल्ट क्यों आता है? बिकॉज ऑफ एरर और डिफेक्ट प्रेजेंट इन द सॉफ्टवेयर, करेक्ट है। एंड अगर एरर और डिफेक्ट अगर कोडिंग फेज में आता है, कितने कितने फेजेस है रे डेवलपमेंट के? रिक्वायरमेंट गैदरिंग मतलब एनालिसिस, डिजाइन, कोडिंग, टेस्टिंग, डिप्लॉयमेंट, मेंटेनेंस, करेक्ट है। उसमें से जो कोडिंग फेज है अगर एनी रिलेटेड, इफ एनी एरर इज रिलेटेड टू द कोडिंग फेज देन इट इज कॉल्ड एज बग, बिकॉज व्हाट इज अ बग? बेसिकली अ प्रोग्रामिंग प्रोग्रामिंग कन्वेंशन ऑफ एरर, बराबर है। अगर एरर या डिफेक्ट कोडिंग फेज में रिलेटेड टू प्रोग्राम आता है तो उसको बग बोलते हैं, ठीक है। अभी आप बोलोगे सर डिफेक्ट क्या होते हैं? डिफेक्ट आइदर ह्यूमन मेड मिस्टेक से होते हो सकते हैं या डेवलपमेंट टीम में जितने भी लोग प्रेजेंट है उनमें से कुछ किसी ने कुछ मिस्टेक किया तो हो सकता है। तो एरर या डिफेक्ट सॉफ्टवेयर में क्यों आते हैं? बिकॉज ऑफ एनवायर, दो ही रीजन है ध्यान दो, सॉफ्टवेयर में एरर डिफेक्ट क्यों आते हैं? देर आर ओनली टू रीजन, नंबर वन एक तो ह्यूमन मेड मिस्टेक्स, दूसरा एनवायरमेंटल कंडीशन। पहला ह्यूमन मेड मिस्टेक, दूसरा एनवायरमेंटल कंडीशन, उसकी वजह से सॉफ्टवेयर में एरर आ सकते हैं। अभी आप बोलोगे सर ह्यूमन मेड मतलब क्या? बेटा जब बोलेंगे सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट तो इट इज अ टीम वर्क, सॉफ्टवेयर डेवलप करना किसी अकेले बंदे का काम नहीं है, ये टीम वर्क है, राइट। एंड जो सॉफ्टवेयर का स्ट्रक्चर है पूरा वो डिवाइड होता है एनालिसिस, डिजाइन, कोडिंग, टेस्टिंग, डिप्लॉयमेंट एंड मेंटेनेंस, एंड हर फेज में टीम वर्क होता है।
तो अगर जो भी ह्यूमन, जो भी टीम मेंबर्स डेवलपमेंट टीम में प्रेजेंट है, अगर उनसे डेवलपमेंट में कोई मिस्टेक होता है और उसकी वजह से सॉफ्टवेयर में एरर आता है तो इट इज कॉल्ड एज मैन मेड मिस्टेक, ह्यूमन मेड एरर, करेक्ट है। और वो कुछ भी हो सकता है, जैसे एग्जांपल मैं रिक्वायरमेंट एनालिसिस में हूं, मेरा काम है रिक्वायरमेंट को गैदर करना, करेक्ट है, रिक्वायरमेंट को एक्सट्रैक्ट करना, ड्यू टू लैक ऑफ कम्युनिकेशन, ड्यू टू लैक ऑफ नॉलेज, ड्यू टू एनी एक्स वाई जेड प्रॉब्लम, इफ आई मिस एनी सिंगल रिक्वायरमेंट, राइट, अगर मैंने सिंगल एक रिक्वायरमेंट भी मिस कर दिया तो होगा क्या बेटा, जब वो रिक्वायरमेंट एक्सेप्ट नहीं होगा तो उसका डिजाइन में कंसिडरेशन नहीं होगा, जब डिजाइन में कंसिडरेशन नहीं होगा तो वो कोडिंग में नहीं जाएगा, जब कोडिंग में नहीं आएगा तो वो रिक्वायरमेंट टेस्टिंग में नहीं आएगा, मतलब वो रिक्वायरमेंट सॉफ्टवेयर में इनकॉर्पोरेट ही नहीं होगा, करेक्ट है। वैसे डिजाइन फेज में काम करने वाले कोडिंग, टेस्टिंग, डिप्लॉयमेंट, मेंटेनेंस, इनसे अगर कोई चूक होती है जिसमें से जिसकी वजह से अगर सॉफ्टवेयर में एरर्स आते हैं तो इट इज ह्यूमन मेड मिस्टेक। सेकंड इज एनवायरमेंटल कंडीशन। अभी एनवायरमेंटल कंडीशन मतलब क्या, एनवायरमेंटल कंडीशन मतलब जो हार्डवेयर रिलेटेड प्रोजेक्ट है या जो जिसको आप एम्बेडेड सिस्टम बोलते हैं, एम्बेडेड मतलब क्या, सॉफ्टवेयर हार्डवेयर वर्किंग साइमल्टेनियसली, बराबर है, यस। जैसे रोबोटिक एप्लीकेशंस हो गए, राइट है, जिसको आप एम्बेडेड सिस्टम बोलते हो, जहां माइक्रो कंट्रोलर होता है अपना प्रोग्राम उसको चलाता है, रन करता है, जिसमें सॉफ्टवेयर हार्डवेयर दोनों कंपोनेंट आते हैं, ऐसे जो प्रोजेक्ट्स होते हैं, ऐसे जो सॉफ्टवेयर होते हैं, वो बेसिकली एनवायरमेंटल कंडीशंस पे भी डिपेंड रहते हैं, करेक्ट है। अब अगर आपको एग्जाम्पल दें, अगर एग्जाम्पल देना होगा आपको, चलो थोड़ा सा नॉन टेक्निकल पे आएंगे तो एग्जाम्पल अच्छे से समझेगा। मुझे एक बात बताओ, आपने क्या है मैसेज, ओके, हाँ, आपने सोलार हीटर सिस्टम देखा होगा, यस सर। बड़े बड़े बिल्डिंग के टेरेस पे ले लगा रहता है, पानी गर्म होता है उससे, करेक्ट है, यस और नो, यस सर। अब मुझे बता, सेम सिस्टम, बराबर, सेम सिस्टम, सब कुछ सेम, बट लोकेशन अलग अलग है। जैसे एग्जांपल, अगर अपन मुंबई सिटी की बात करेंगे और विलेज साइड में बात करेंगे, राइट, अब मुंबई सिटी पे जो बिल्डिंग्स होते हैं वो बड़े बड़े टॉवर्स होते हैं, 10 फ्लोर, 20 फ्लोर, 40 फ्लोर, 30 फ्लोर, आपको तो बताने की जरूरत नहीं। और वो सिस्टम जो होता है ना, वो सिस्टम टॉप पे टेरेस पे लगा हुआ रहता है, तो जिससे पानी अपने को गर्म मिलता है। और विलेज में वही सिस्टम घर के ऊपर लगाते हैं, जहां विलेज में घर कितना बड़ा होगा, ग्राउंड लेवल पे ही होता है जनरली, या ऊपर और एक प्लस वन होगा तो जी प्लस वन होगा, करेक्ट है। अब मुझे बताओ बात, सिस्टम वही, सब कुछ वही, करेक्ट है, बट वेदर कंडीशन कितना अफेक्ट करता है, देखो अगर सिटी और विलेज के वेदर कंडीशन की कंपेरिजन करोगे तो मुझे बताओ, सेम सिस्टम आपने मुंबई सिटी में या कोई भी सिटी में लगा दिया, एंड वही सिस्टम आपने कहीं गांव में लगा दिया, मॉर्निंग के 8 बजे पानी गर्म आएगा, चेक करो दोनों जगह पे कितना टाइम लगता है पानी गर्म करने को, मुझे आंसर दो, सिटी में जल्दी पानी गर्म हो जाएगा या ज्यादा गर्म हो जाएगा या गांव में हो जाएगा? गांव में। क्यों गांव में हो जाएगा बताओ मुझे, सिस्टम तो सेम है बट गांव में क्यों होगा? क्योंकि गांव में ह्यूमिडिटी, बड़े बिल्डिंग का ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है वहां पे, ऑब्स्ट्रक्शन नहीं है, दैट इज करेक्ट, बट मेन प्रॉब्लम क्या है, ह्यूमिडिटी, बराबर है, वहां ह्यूमिडिटी बहुत कम है, तो जब ह्यूमिडिटी कम है तो वही सिस्टम अच्छे से काम करेगा। अ सिंपल एग्जांपल, अपने सबके घर पे टेलीविजन है, चलो वो तो काम और इधर का छोड़ दो, टेलीविजन है, टेलीविजन का स्क्रीन ऑन करने, अभी नहीं है, लेक्चर खत्म होने के बाद देखो, टेलीविजन का स्क्रीन ऑन करो और अपने घर पे एक मैग्नेट होगा, मैग्नेट जिसको चुंबक बोलते हैं, राइट, टीवी का स्क्रीन ऑन करने का और टीवी के स्क्रीन का ऐसा घुमाने का मैग्नेट, जहां जहां मैग्नेट आप घुमाते हो ना वहां वहां देखो मैग्नेटिक फील्ड की वजह से उतने से पोर्शन ऑफ डिस्प्ले में कुछ डिस्टॉर्शन आते हैं, इसका मतलब टेलीविजन खराब है कह रहे? नहीं, नो सर, टू दैट मैग्नेटिक इफेक्ट, ठीक है, यस,
प्रोडक्ट खराब नहीं है, एनवायरमेंटल कंडीशन की वजह से उसका वर्किंग डिफर हो सकता है, समझा? तो ये मैंने बताया फेल्यूअर फॉल्ट बराबर है एरर बग डिफेक्ट क्या होता है, करेक्ट है। चलो अब व्हाट इज फंडामेंटल्स ऑफ टेस्टिंग, इसमें अपने को क्या पढ़ना है। पहला पढ़ेंगे व्हाट इज डेफिनेशन ऑफ टेस्टिंग, हाउ यू डिफाइन टेस्टिंग। तो मैं देखो क्या बोलता हूँ, व्हाट इज डेफिनेशन ऑफ टेस्टिंग, सॉफ्टवेयर टेस्टिंग इज एन अम्ब्रेला एक्टिविटी, इज एन अम्ब्रेला एक्टिविटी इन विच द डेवलप्ड सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर टेस्टिंग इज एन अम्ब्रेला एक्टिविटी इन विच द डेवलप्ड सॉफ्टवेयर इज टेस्टेड एग्जीक्यूटेड विद द इंटेंशन ऑफ फाइंडिंग एंड एरर्स और बग्स और डिफेक्ट्स और फॉल्ट्स और फेल्यूअर प्रेजेंट इन द सॉफ्टवेयर। क्या बोला मैंने, क्या बोला मैंने, क्या बोला, सॉफ्टवेयर टेस्टिंग इज एन अम्ब्रेला एक्टिविटी, सॉफ्टवेयर टेस्टिंग इज एन अम्ब्रेला एक्टिविटी। अब मुझे बताओ व्हाट डू यू मीन बाय अम्ब्रेला एक्टिविटी, ऐसा क्यों बोला मैंने सॉफ्टवेयर टेस्टिंग अम्ब्रेला एक्टिविटी, ऐसा क्यों बोलो? चारों तरफ से, करेक्ट करेक्ट महीनूर करेक्ट। ये देखो ये अपन है या ये सॉफ्टवेयर है, जब मैं उसको बोलना है अम्ब्रेला एक्टिविटी मतलब ये हो गया अम्ब्रेला एक्टिविटी। जनरली अम्ब्रेला अपन कब यूज करते हैं, बारिश में, समर सीजन पे अम्ब्रेला ऐसे पकड़ के चलते कि ना अपन अम्ब्रेला पकड़ते तो प्रोटेक्शन, हाँ अम्ब्रेला अपने प्रोटेक्शन के लिए, प्रोटेक्शन फ्रॉम रेन, प्रोटेक्शन फ्रॉम सन, तो अपन ऐसे पकड़ेंगे ताकि अपन पूरे कवर हो सकते हैं। इसका मतलब ये है कि सॉफ्टवेयर टेस्टिंग इज एन अम्ब्रेला एक्टिविटी विच मीन्स ड्यूरिंग सॉफ्टवेयर टेस्टिंग ईच एंड एवरी फीचर, ईच एंड एवरी कैरेक्टरिस्टिक, ईच एंड एवरी एस्पेक्ट, ईच एंड एवरी कॉर्नर ऑफ द सॉफ्टवेयर मस्ट बी एग्जीक्यूटेड एट लीस्ट वंस टू एंश्योर दैट इट इज वर्किंग प्रॉपरली, करेक्ट है? मतलब जब आप सॉफ्टवेयर को टेस्ट करते हो तो अम्ब्रेला, छतरी, छाता के बाहर एक भी फीचर, एक भी कैरेक्टरिस्टिक्स, एक भी एस्पेक्ट सॉफ्टवेयर का नहीं होना चाहिए। मतलब आप हमेशा 100% गारंटी ले सकते हो कि जब आप टेस्टिंग करोगे तब सारे फीचर, सारे ऑब्जेक्टिव्स कम से कम एक बार टेस्ट होने ही चाहिए। अब इंटेंशन क्या है, software testing is an umbrella activity in which the developed software is tested with the intention of finding an errors or defects or failure or fault present in the software, correct hai? And main bolta hu aapko ye cheez important hai, software testing is very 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 important activity in the software development, बिकॉज जब तक सक्सेसफुल सॉफ्टवेयर टेस्टिंग नहीं होता है यू कैनॉट डिप्लॉय सॉफ्टवेयर टू द एंड यूजर। जब तक सॉफ्टवेयर टेस्टिंग सक्सेसफुल नहीं होगा आप मार्केट में सॉफ्टवेयर को डिप्लॉय कर ही नहीं सकते। ये अपने को पढ़ना है, चलो फंडामेंटल्स ऑफ टेस्टिंग। उसके बाद अपने को पढ़ना है व्हाट आर द प्रिंसिपल्स ऑफ टेस्टिंग, टेस्टिंग के प्रिंसिपल्स क्या क्या है जो आपने बेसिकली पढ़े रहेंगे प्रिंसिपल्स ऑफ टेस्टिंग। चलो मैं कुछ थोड़े से प्रिंसिपल बता देता हूँ आपको। सबसे पहला प्रिंसिपल है टेस्टिंग शोज द प्रेजेंस ऑफ डिफेक्ट नॉट देयर एब्सेंस। ध्यान दो, टेस्टिंग शोज द प्रेजेंस ऑफ डिफेक्ट नॉट देयर एब्सेंस, क्योंकि द अल्टीमेट इंटेंशन ऑफ टेस्टिंग इज टू फाइंड आउट द एरर। अरे भाई ऐसा काम आप कर रहे हो जिसका इंटेंशन ही है एरर को ढूंढना, बराबर है? तो द बेसिक प्रिंसिपल इज टेस्टिंग शोज द प्रेजेंस ऑफ डिफेक्ट्स नॉट देयर एब्सेंस। दूसरा इंपॉर्टेंट, एग्जॉस्टिव टेस्टिंग इज सिंपली नॉट पॉसिबल। एग्जॉस्टिव टेस्टिंग मींस व्हाट, 100% इफेक्टिव टेस्टिंग।
So the 100% effective testing is simply not possible. आप बोलोगे सर अभी तो आपने बोला कि successful testing होता नहीं है तब तक software deploy नहीं हो सकता. Yes, इसीलिए अपने को पूरा circle testing का सारे aspect क्यों पढ़ने हैं. इसीलिए मैंने ही बोला आपको ये अभी 10 मिनट पहले और मैं अभी बोल रहा हूँ. Second principle is exhaustive testing is simply not possible. Exhaustive means what? 100% effective testing not possible. Why? Because to perform testing you required test cases. And what are the test cases? Set of all possible valid as well as invalid input condition is called as test cases. Samjho. Set of all valid as well as invalid input condition called as test cases. And the test cases are extracted from test data. And as the test data tends to infinite, it is obviously difficult to test the complete software as a whole is difficult because test data infinite hota hai. To test cases sare possible combination nahi de sakte. Rather, main usko ulta bolunga ki koi bhi program, koi bhi software hamesha अपने एक्सट्रीम बाउंड्री पे एंड उसके ऑपरेशनल बाउंड के अंदर ही काम करते हैं. सिंपल एग्जांपल, तुमने सी सी प्लस प्लस जावा का साधा प्रोग्राम लिखा रहेगा, चेक वेदर द नंबर इज इवन और ऑड, चेक वेदर द नंबर इज प्राइम और नॉट. बराबर, साधा प्रोग्राम जहां आपने वेरिएबल डिक्लेयर किया होगा इंटीजर, जहां आपने वेरिएबल डिक्लेयर किया हुआ फ्लोट होगा. सिंपल साधा एग्जाम्पल, चेक वेदर द नंबर इज इवन ऑड, सबको आता है n परसेंट टू इक्वल टू इक्वल टू जीरो. n इज द इंटीजर विच इज एक्सेप्टेड फ्रॉम द एंड यूजर डिक्लेयर्ड एज अ इंटीजर. बराबर, अब अभी आप घर पे जाके लेक्चर खत्म होने के बाद वो प्रोग्राम लिखो. प्रोग्राम लिखने के बाद प्रोग्राम को रन करो एंड प्रोग्राम को रन करने के बाद तुम ऐसा इनपुट दो जो बड़ा नंबर होगा. मुझे फर्क नहीं पड़ता वो इवन है या ऑड है, बट बहुत बड़ा नंबर होगा. और एंटर करो, चेक करो आंसर क्या आता है. अब मेरे को नेक्स्ट लेक्चर में बता मैं आपको आंसर अभी बता देता हूं कि जब आप बोलते हो एंटर नंबर या एक्सेप्ट नंबर फ्रॉम यूजर एंड यू डिक्लेयर दैट नंबर एज इंटीजर, तो भाई इंटीजर का भी तो एक रेंज है ना. -32767 to 32768 ये रेंज है ना इंटीजर का. अब इसके बाहर का जब इनपुट दोगे तो वो जो प्रोग्राम है, वो जो सॉफ्टवेयर है, उसके ऑपरेशनल बाहर के ऑपरेशनल बाउंड के बाहर का अगर आप इनपुट दोगे तो वो काम नहीं करेगा. इवन कैलकुलेटर देखो ना, कैलसी, जो साइंटिफिक या नॉर्मल कैलसी आप यूज करते हो, उधर बहुत बड़ा नंबर दबाओ, 9999999999 दबाओ, मल्टीप्लाई बाय 9999999999 दबाओ, आता है एरर. क्या? मैथ एरर. मैथ एरर का मतलब क्या? 9999 10 12 बार इज अ वैलिड नंबर, दूसरी बार 999 10 12 बार इज अ वैलिड नंबर, मल्टीप्लीकेशन ऑपरेटर इज ऑल्सो वैलिड. तो रिजल्ट क्यों नहीं दे रहा है बेटा? रिजल्ट दे रहा है, वो जो रिजल्ट है वो उसके बाउंड्री के बाहर है. समझा? तो हमेशा एग्जॉस्टिव टेस्टिंग इज नॉट पॉसिबल. करेक्ट, 100% टेस्टिंग पॉसिबल नहीं है. क्यों? क्योंकि टेस्टिंग करने के लिए लगते हैं टेस्ट केसेस. टेस्ट केसेस मतलब क्या? सेट ऑफ ऑल पॉसिबल वैलिड एंड इनवैलिड इनपुट कंडीशन. अब सेट ऑफ ऑल पॉसिबल वैलिड इनवैलिड का मतलब तुमको बता देता हूं. राइट, अगर सपोज मैंने जैसे एग्जांपल दिया, एक फॉर्म है, पर फॉर्म समझ रहा है आपको, फॉर्म पे लिखा हुआ है नेम, बराबर है, फॉर्म पे लिखा हुआ है पासवर्ड, फॉर्म पे लिखा हुआ है यूजर नेम, फॉर्म पे लिखा हुआ है डेट ऑफ बर्थ, ऐसे कंटेंट्स नॉर्मल फॉर्म के एलिमेंट्स है. अब जब पहला एलिमेंट नाम लिखा हुआ है, नेम, करेक्ट है, तो उसमें वैलिड और इनवैलिड कंडीशंस क्या रहेंगे? तो उसमें वैलिड कंडीशन रहेंगे small a to small z is accepted, capital A to capital Z is accepted. ये दोनों capital और small alphabet accept करेंगे. किसी के नाम में यही आ सकता है. लेकिन अगर कोई पूछा है नाम और वो बंदा बोल रहा है 1 2 3 4, accept करना चाहिए क्या? नहीं. तो invalid conditions क्या रहेंगे? Invalid conditions रहेंगे, पहला digit 0 to 9, special character, सारे special character invalid, alphanumeric. Alphanumeric मतलब combination, a string which is combination of alphabet and numeric is not allowed in name.
कोई ऐसा बोलेगा ना, जैसे मैं बोलूंगा मेरा रविंद्र नाम है, तो तुमने पूछा नाम क्या, मैं लिखूंगा रवि 123, बराबर है? तो रवि 123 तो कोई नाम नहीं होता ना बाबा, अंडरस्टूड? यस। अच्छा, अगर स्मॉल ए टू स्मॉल जेड एक्सेप्ट है, कैपिटल ए टू कैपिटल जेड एक्सेप्ट है, फिर भी मेरे को अगर मेरा नाम रॉन्ग लिखना है तो मैं क्या करूंगा, ए बी सी डी एफ जी एच आई जे के एल एम एन जेड ए बी सी डी बराबर है? नहीं, आप चेक करो, वो इनवैलिड बोलेगा, क्योंकि किसी पर्टिकुलर आदमी के नाम में जो लेंथ है उसका, वो भी तो कुछ होगा ना। अरे यस और नो, जैसे अगर एक फील्ड है एज, बराबर, तो एज में वैलिड क्या आएगा, ओनली डिजिट 0 to 9, बाकी स्मॉल ए टू जेड इनवैलिड, कैपिटल ए टू जेड इनवैलिड, नल इज इनवैलिड, बराबर, अल्फा न्यूमेरिक इज इनवैलिड, स्पेशल कैरेक्टर इज इनवैलिड, एज वेल एज इफ यू एंटर्ड अ स्ट्रिंग हैविंग लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग ग्रेटर देन इक्वल टू 3 इज ऑल्सो इनवैलिड, क्योंकि तुम फॉर्म भर रहे हो और तुम्हारे एज लिख रहे हो 100, फॉर्म एक्सेप्ट नहीं होता एज अगर 100 भरा तो, बराबर। जैसे एग्जांपल मैं बोल रहा हूँ, मेरे को मेल आईडी ओपन करने का, जैसे मेरे को जीमेल में अकाउंट ओपन करने का, और एज में मैं लिख रहा हूँ 100, मेरा एक एज 101 है, काय को जीमेल वाला बोलेगा ऊपर जाने का एज हो गया, अभी काय को अकाउंट ओपन करता, ऐसा। तो ये जो चेक पॉइंट होते हैं ना, वैलिडेशन पॉइंट होते हैं, इनको बोलते हैं टेस्ट केसेस। एंड ये जो टेस्ट केसेस है, ये टेस्ट डेटा से बनता है, और टेस्ट डेटा तो इनफाइनाइट होता है, राइट? सो एग्जॉस्टिव टेस्टिंग इज सिंपली नॉट पॉसिबल। थर्ड, टेस्टिंग एक्टिविटी, इंपॉर्टेंट, टेस्टिंग एक्टिविटी शुड बी स्टार्टेड एज अर्ली एज पॉसिबल इन द डेवलपमेंट, करेक्ट है? यस। नेक्स्ट, चौथा, इफिशियंट टेस्टिंग विल बी कंडक्टेड बाय इंडिपेंडेंट थर्ड पार्टी। अच्छा टेस्टिंग कौन कर सकता है, तो इंडिपेंडेंट थर्ड पार्टी। हु इज इंडिपेंडेंट थर्ड पार्टी? हु इज फर्स्ट पार्टी फॉर अ सॉफ्टवेयर इज डेवलपर। हु इज सेकेंड पार्टी? कस्टमर, एंड यूजर। हु इज थर्ड पार्टी? जो डेवलपर भी नहीं है, जो एंड यूजर या कस्टमर भी नहीं है, दे आर इंडिपेंडेंट सॉफ्टवेयर प्रोफेशनल टेस्टर ग्रुप, करेक्ट है? किसने डेवलप किया है वो उनको मालूम नहीं, एक्चुअल कौन यूज करने वाला है वो उनको मालूम नहीं है, तभी वो इंडिपेंडेंट थर्ड पार्टी है। और वो सॉफ्टवेयर को जब चेक करेंगे तो वो विथ रिस्पेक्ट टू रिक्वायरमेंट चेक करेंगे, ये रिक्वायरमेंट्स है, ये सारे रिक्वायरमेंट सॉफ्टवेयर सेटिस्फाई करता है कि नहीं, इफ यस तो ओके, नो तो खत्म। अब अगर फर्स्ट पार्टी जो डेवलपर है वो अगर अपने खुद के सॉफ्टवेयर को चेक करेगा, तो जनरल ह्यूमन मेंटालिटी है, मैंने ही किए हुए कामों में अगर आप मुझे बोलोगे एरर निकालो, तो मैं आपको क्या बोलूंगा, नहीं शायद मेरे को लगता है कोई एरर नहीं होगा, ह्यूमन टेंडेंसी। या अगर कोई एरर भी रहेगा तो मुझे वो जल्दी से पिन पॉइंट या हाईलाइट नहीं होगा। सेकेंड वे राउंड बोलोगे तो कस्टमर, पहली बात तो कस्टमर टेक को टेक्निकल नॉलेज होता नहीं, क्योंकि टेक्नोलॉजी के बारे में कम पता है अपने, राइट? अभी अपन देखो मोबाइल पे भी 4G कर रहे हैं, 5G मार्केट में आ गया है, अपने को एग्जैक्ट पता, मतलब ऐसे नहीं बोल रहा हूं कि 5G आया तो अपने मोबाइल में होना चाहिए, बट ये जो टेक्नोलॉजी है वो एडवांस होती रहती है, और जरूरी नहीं है कि सारे कस्टमर को, एंड यूजर को टेक्नोलॉजी के साथ आगे बढ़ेंगे या उनके पास टेक्नोलॉजी के अपडेट्स होते हैं, राइट? तो एक तो टेक्निकल नॉलेज कम होगा, और दूसरा कि अगेन ह्यूमन टेंडेंसी, दूसरे के कामों में अगर अपने को एरर निकालना होगा तो हर लाइन पे एरर निकालते रहेंगे। तो थर्ड पार्टी जो होती है, जो डेवलपर भी नहीं कस्टमर भी नहीं, वही अच्छा टेस्टिंग कर सकते है, करेक्ट है? तो ऐसे फंडामेंटल जो टेस्टिंग है, इस टॉपिक में, इस मॉड्यूल में, यूनिट में, अपन टेस्टिंग क्या होता है वो पढ़ेंगे, टेस्टिंग के प्रिंसिपल्स क्या होता है वो पढ़ेंगे, टेस्ट केसेस कैसे बनाते हैं, टेस्ट स्ट्रेटेजी क्या होता है, टेस्ट प्लान क्या होता है, बराबर, साइकोलॉजी क्या होती है, साइकोलॉजी मतलब मैंने अभी आपको बताया इंडिपेंडेंट थर्ड पार्टी हमेशा अच्छा टेस्टिंग करती है, तो मतलब इसका तीन पार्टी है। फर्स्ट डेवलपर, जब डेवलपर टेस्ट करता है सॉफ्टवेयर को तो उसकी साइकोलॉजी क्या है, जब कस्टमर सेट कर टेस्ट करता है उसकी साइकोलॉजी क्या, थर्ड पार्टी टेस्ट करती है उसकी साइकोलॉजी क्या। अभी आपने बोला सर हमेशा थर्ड पार्टी होती है, करेक्ट ना बेटा, बट मुझे एक बात बताओ, डेवलपर कस्टमर थर्ड पार्टी, अच्छा थर्ड पार्टी करती, करेक्ट है, बट आपने वैलिडेशन टेस्टिंग पढ़ा होगा, सुना होगा, एक्सेप्टेंस टेस्टिंग सुना होगा, चलो नहीं तो अल्फा टेस्टिंग बीटा टेस्टिंग सुना होगा, यस, जहां अपन बोलते अल्फा टेस्टिंग विल बी कंडक्टेड एट द, अल्फा टेस्टिंग विल बी कंडक्टेड एट द डेवलपर साइट, बीटा टेस्टिंग विल बी कंडक्टेड एट द कस्टमर साइट, यस करेक्ट है।
तो डेवलपर की साइकोलॉजी क्या है? डेवलपर की साइकोलॉजी है कि जब तक सारे रिक्वायरमेंट सेटिस्फाई नहीं हो जाते तब तक सॉफ्टवेयर डिप्लॉयमेंट पॉसिबल नहीं। अब मुझे बताओ, सबके हाथ में मोबाइल है, करेक्ट है, अच्छा फीचर फंक्शनैलिटी प्रोवाइड करने वाला मोबाइल है, अच्छे कंपनी का मोबाइल है, चलो कोई भी मोबाइल होने दो, मुझे बताओ वो मोबाइल जो आपके हाथ में है, राइट, इट इज सिंपली अ डिवाइस, कितने कितने मैं बोल सकता हूं कि फंक्शनैलिटी से प्रोवाइड करती है या कितने फंक्शनैलिटी को सपोर्ट करती है, बताओ आप, या कितने एप्लीकेशंस को सपोर्ट करती है? आई थिंक मेरे ख्याल से तो एन नंबर, यस सर, अकॉर्डिंग टू मी इट इज एन, राइट, बट मुझे बताओ आपने कितने यूज किए उसमें से? बहुत कम। युक्ता, बहुत कम। हाँ सर। इसकी है बहुत कम। तो क्या डेवलपर ने ऐसा सोचना चाहिए था क्या कि चलो ये जो फीचर कैरेक्टरिस्टिक्स है ना ये ज्यादा एंड यूजर यूज नहीं करेंगे, तो चलो इसमें अगर कुछ प्रॉब्लम रहेगा तो कोई इशू नहीं है, बाकी के अच्छे चल रहे हैं ना तो डिप्लॉय कर दो, होगा क्या ऐसे पॉसिबल? नो सर। ऐसे पॉसिबल होगा क्या? नहीं। तो जब डेवलपर टेस्ट करता है तो उस टेस्टिंग को 100% टेस्टिंग, 100% मींस व्हाट? जब डेवलपर सॉफ्टवेयर को टेस्ट करता है तो ये इंश्योर करता है कि जितने भी फीचर कैरेक्टरिस्टिक सॉफ्टवेयर सपोर्ट करता है वो सब कम से कम एक बार एग्जीक्यूट करके देखता है, करेक्ट है। जब उसी को कस्टमर टेस्ट करता है तो कस्टमर रियल टाइम एनवायरमेंट में चेक करता है, तो कस्टमर के टेस्टिंग को रियल टाइम टेस्टिंग बोलते हैं। एंड जब इंडिपेंडेंट थर्ड पार्टी चेक करती है तो वो भी ये चेक करती है किस पर्पस के लिए बनाया है और कौन यूज करने वाला है, दोनों के कंपैटिबिलिटी बराबर है कि नहीं, ये वो चेक करती है, ठीक है। तो यहां अपने को पढ़ना है ये सब फंडामेंटल्स ऑफ टेस्टिंग, जो टॉपिक है इसमें अपने को ये सब पढ़ना है, जो सेकेंड मॉड्यूल है, करेक्ट है। And the next module is a third module. Again, my screen is visible. Unit testing. अब मैं आपको यहाँ कुछ बताना चाहूंगा कि मैंने आपको कुछ पूछा था और बच्चों ने बराबर आंसर दिया, जिसमें से एक बच्चा या एक बच्ची जिसने आंसर दिया था यूनिट टेस्टिंग, बराबर है, एक ने आंसर दिया था इंटीग्रेशन टेस्टिंग सर, बराबर, एक ने आंसर दिया था सर सिस्टम टेस्टिंग, तो जिसने आंसर दिया था यूनिट टेस्टिंग ना वो यहाँ आ जाएंगे। अब ये जो सब्जेक्ट है इसका एडवांटेज क्या है पता है क्या? इस सब्जेक्ट का एक बड़ा एडवांटेज है, अब तक जो तुमने सॉफ्टवेयर टेस्टिंग के बारे में बात किया ना बेटा, वो सब मैं ऐसे बोल सकता हूं कि हाइपोथेटिकल था, या आपके टर्म्स में बोलना चाहूंगा तो सब थियोरेटिकल था, नहीं, बट अभी अपन जो यहां टेस्टिंग की बात करेंगे इट इज कंप्लीटली एनालिटिकल बेस्ड टेस्टिंग। क्यों? क्योंकि मैं पूरे सिलेबस में तीन प्रॉब्लम लेने वाला हूं और वो तीनों प्रॉब्लम्स के ऊपर सारी टेस्टिंग करके दिखाऊंगा। उस तीनों प्रॉब्लम के ऊपर ग्राफ बेस्ड टेस्टिंग होगा, डिसीजन टेबल टेस्टिंग होगा, बाउंड्री वैल्यू टेस्टिंग होगा, इक्विवेलेंस पार्टिशनिंग टेस्टिंग होगा, यूजेबिलिटी टेस्टिंग होगा, अंडरस्टूड? तो जितने भी ब्लैक बॉक्स टेस्टिंग के मैकेनिज्म, व्हाइट बॉक्स टेस्टिंग के मैकेनिज्म, फंक्शनल नॉन फंक्शनल टेस्टिंग के अंडर आपने जो पढ़ा ना वो सब एनालिटिकली मैथमेटिकली कैसे होता है ये अपने को क्वालिटी अश्योरेंस में पढ़ना है। और वो तीन प्रॉब्लम जिसकी मैं बात कर रहा था मैं भी आपको लिख के देता हूं, वो तीन प्रॉब्लम कौन से है? तो यूनिट टेस्टिंग में अपन तीन प्रॉब्लम लेने वाले हैं, करेक्ट है, 1, 2 एंड 3। सबसे पहला प्रॉब्लम मतलब जो भी कंसेप्ट पढ़ेंगे टेस्टिंग में उस प्रॉब्लम से अपन पढ़ेंगे एनालिटिकली। तो पहला जो प्रॉब्लम है दैट इज कॉल्ड एज ट्राइंगल प्रॉब्लम, दैट इज कॉल्ड एज ट्राइंगल प्रॉब्लम, करेक्ट है। और ये तीनों प्रॉब्लम अपने सिलेबस में है, राइट? पहला ट्राइंगल प्रॉब्लम। नाउ व्हाट इज अ ट्राइंगल प्रॉब्लम? ट्राइंगल प्रॉब्लम मतलब फ्रॉम एंड यूजर वी आर एक्सेप्टिंग थ्री साइड्स ए बी सी एज अ साइड्स ऑफ ट्राइंगल। क्या करेंगे?
एंड यूजर से अपन इनपुट लेंगे तीन ए बी सी एज अ साइड्स ऑफ ट्रायंगल एंड उसको आउटपुट देंगे. चार आउटपुट पॉसिबल है. पहला आउटपुट भाई तूने जो इनपुट दिया था ना उससे ट्राइंगल बनना पॉसिबल ही नहीं है. राइट. सो योर इनपुट डज नॉट मेक अ ट्राइंगल. दूसरा आउटपुट आएगा इफ योर इनपुट मेक्स अ ट्राइंगल देन विच टाइप ऑफ ट्राइंगल. वी हैव थ्री टाइप्स ऑफ ट्राइंगल. इक्विलैटरल ट्राइंगल, आइसोसेलेस ट्राइंगल एंड स्केलर ट्राइंगल. करेक्ट है. तो चार आउटपुट कौन से आएंगे. पहला नॉट अ ट्राइंगल, दूसरा इक्विलैटरल, isosceles and scalene triangle. Correct है. इस तो पहला triangle problem आएगा. ठीक है. Next जो problem आएगा उसको बोलते हैं next date function. क्या बोलते हैं next date function. Right. ये problem सबसे ज्यादा कब आया था या ये प्रॉब्लम अभी शायद आप बहुत छोटे रहेंगे. आप अगर गूगल पे सर्च करोगे तो जो मैं आपको बोल रहा हूँ उसके बारे में आपको थोड़ा सा इंफॉर्मेशन होगा. ठीक है. आप बहुत छोटे रहेंगे या शायद मैं ऐसे बोल सकता हूं कि आप ये हरे भरे संसार में आए भी नहीं होंगे. अगर आप 21 इयर्स के हो तो ये प्रॉब्लम 21 इयर्स के पहले वाला है. तभी ये प्रॉब्लम अराइज हुआ था तो तब से ये थोड़ा सा एक टेक्निकल प्रॉब्लम्स बन गया है. तो प्रॉब्लम है नेक्स्ट डेट फंक्शन. जो मैं बात कर रहा था आपसे उस प्रॉब्लम को बोलते Y2K प्रॉब्लम. कौन सा प्रॉब्लम. Y2K. Y2K का मतलब क्या है. ईयर 2000 बराबर ना. 1991, 1992, 1993, 1994, 1999 सब कुछ ठीक था. अब नेक्स्ट 99 के बाद क्या 2000. तो आप जरा गूगल पे अपने सिलेबस में नहीं है वो गूगल पे सर्च करो आपको थोड़ा सा पता चल जाएगा गूगल क्या है वो Y2K प्रॉब्लम. अपने सिलेबस में क्या है उसकी बात करेंगे. नेक्स्ट फंक्शन नेक्स्ट डेट फंक्शन. अब नेक्स्ट डेट फंक्शन क्या होता है. नेक्स्ट डेट फंक्शन मतलब यूजर आपको क्या देगा या आप यूजर से क्या मांगोगे. आप यूजर से मांगोगे डेट. वो डेट देगा डीडी एमएम एंड वाई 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 वाई. करेक्ट है. मतलब आपके प्रोग्राम को इनपुट क्या आएगा डेट इन द फॉर्मेट ऑफ डीडी एमएम वाई वाई. आपका प्रोग्राम उसका आउटपुट क्या देना चाहिए नेक्स्ट डेट. मतलब जैसे आज कितना तारीख है कितना दिख रहा है 24 24 दिसंबर 2021. अगर मैंने ये प्रोग्राम को इनपुट दिया तो आपके प्रोग्राम ने आउटपुट देना चाहिए अगला डेट कौन सा है 25 दिसंबर 2021. राइट. अब यहाँ कंस्ट्रेंट क्या है. कंस्ट्रेंट ऐसा है कि जो डीडी होता है इट शुड बी बिटवीन 1 to 31 बराबर. ये जो MM है इट शुड बी बिटवीन 1 to 12 एंड ये जो YYYY है ना इसका कोई स्कोप नहीं है. तो रेंज आपको डिसाइड करना पड़ेगा. या कोई भी आप वेब एप्लीकेशंस देखते हो ना वेब एप्लीकेशंस राइट जहां आपको पूछेंगे कि डेट ऑफ बर्थ बराबर है. तो कैलेंडर वो देते हैं और अपने को सिलेक्ट करना पड़ता है डेट ऑफ बर्थ बराबर है. तो जनरली आप कौन से वेब एप्लीकेशंस के बारे में सोच रहे हो. वेब एप्लीकेशंस तो बहुत सारे हैं. या आप जब इंटरनेट पे फॉर्म भरोगे तो बहुत सारे रीजन की वजह से फॉर्म भरोगे बराबर है. कोई कोई रीजन जैसे कि मैंने बताया आपको आपको जीमेल का अकाउंट ओपन करना होगा बहुत सारे काम. या आपको फेसबुक या जो भी अकाउंट ओपन करना होगा या मैट्रिमोनी में रजिस्टर करना होगा कई कई कुछ भी करना होगा सपोज. तो वहां आपको पूछते हैं आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है. तो आप चेक करो बहुत सारे एप्लीकेशंस में प्रोविजन है कि डेट ऑफ बर्थ में YYYY ये कहां से कहां तक जाएगा इसका लिमिट X to Y. मतलब अगर आज आप मैट्रिमोनी पे अकाउंट ओपन कर रहे हो तो आपका कुछ तो पर्टिकुलर रेंज में एज होना चाहिए ना. वो उनका एक्सपेक्टेशन है ना. आप जीमेल में अकाउंट ओपन कर रहे हैं कुछ तो एक्सपेक्टेशन. आप यहाँ लिखोगे YYYY ईयर फ्रॉम 1650 तो नहीं चलेगा बराबर. 1910 तो नहीं चलेगा ऐसा. ठीक है. तो ये रेंज आपको देना पड़ेगा. फॉरगेट अबाउट दैट. नेक्स्ट डेट फंक्शन क्या है. तारीख लेगा आपको नेक्स्ट तारीख लेगा. अब देखो यहां तो कोई प्रॉब्लम नहीं है. महीना तो हमेशा 1, 2, 3, 4, 12 उसके बाद एक आने वाला है.
कोई प्रॉब्लम नहीं है, वाई वाई का भी कोई प्रॉब्लम नहीं, जब तक 1000 ईयर नहीं बदलता तब तक, मतलब अभी 21, 22, 23, 25, 29, 99 तक प्रॉब्लम नहीं, जब एज 3000 ईयर 3000 पे जाएगा तब वो प्रॉब्लम आएगा जो Y2K में था, बराबर है, जो Y थाउजेंड ईयर के बाद जब चेंज होता है, बराबर है, अदरवाइज तब तक तो एक का इंक्रीमेंट होना है, कोई प्रॉब्लम नहीं, करेक्ट है। जैसे अपने घड़ी में तीन हैंड होते हैं, सेकंड, मिनट एंड आवर, तो तीनों सिंक्रोनाइजेशन में चलते हैं, राइट। जब सेकंड का जो हैंड होता है वो एक 60 कंप्लीट करेगा तब वो मिनट एक से आगे जाएगा, तो मिनट जब 60 टाइम्स रोटेट होगा तब वो आवर आगे जाता, समझ रहे हो ना, वो तो सिंक में काम करते हैं, करेक्ट है। तो वैसे ही यहाँ वाई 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 प्रॉब्लम कहाँ है, प्रॉब्लम तो भाई यहाँ है, प्रॉब्लम यहाँ है, प्रॉब्लम यहाँ है, क्या प्रॉब्लम है, हर महीने में, जैसे हर साल में 12 दिन होते हैं, सॉरी हर साल में 12 महीने होते हैं, ये तो फिक्स है, लेकिन क्या हर महीने में 31 डेज होते हैं, करे नहीं, तो कितने, पहला स्टैंडर्ड है 1 to 31, दूसरा स्टैंडर्ड है 1 to 30, अरे बाबा, लेकिन फेब्रुवरी, फेब्रुवरी में 1 to 28 भी है, राइट, और एक कॉम्बिनेशन है 1 to 29, तो ये सारे पॉसिबल कॉम्बिनेशन चेक करने पड़ते ना बाबा अपने को। अभी मैं तुमको बताऊं एक सिंपल एग्जांपल, मैं आपके प्रोग्राम को इनपुट देता हूं डेट 27 फेब्रुवरी, ध्यान दो, 27 फेब्रुवरी 2021, क्या दिया मैंने, 27 फेब्रुवरी 2021, फिर दिया 27 फेब्रुवरी 2020, फिर दिया 27 फेब्रुवरी 2019, फिर दिया 27 फेब्रुवरी 2022, फिर दिया 27 फेब्रुवरी 2023। अब ये बताओ मुझे, इस हर एक डेट के बाद जो नेक्स्ट डेट आएगा वो सेम रहेगा क्या? अगर यही मैं आपको बोलता हूं ना, मैं बोलता हूं सपोज 15 to 21 या 15 to 20, जैसे 15 to 22, ये तीनों डेट अगर तुम्हारे प्रोग्राम को देंगे तो आउटपुट हमेशा फिक्स आएगा, सिर्फ 15 का 16 होगा, बाकी ये सब सेम रहेगा। अरे हाँ या ना, इतना तो समझता, परफेक्ट। yes, sir. Yes, sir. बताओ ये कंडीशन में वैसा होगा क्या? नहीं ना, no. है ना, जो लीप ईयर रहेगा या जो नॉन लीप ईयर रहेगा उसके हिसाब से चेंज होगा कि नहीं। तो ये सब कंस्ट्रेंट कैसे चेक करते हैं, कैसे टेस्ट करते हैं, तो अपन वो प्रोग्राम लेके देखेंगे नेक्स्ट डेट फंक्शन। एंड तीसरा जो होता है ना, पहला कौन सा है, ट्राइंगल प्रॉब्लम, दूसरा कौन सा है, नेक्स्ट डेट फंक्शन, तीसरा कौन सा है, प्रॉफिट प्रॉब्लम, कौन सा है तीसरा, प्रॉफिट प्रॉब्लम। प्रॉफिट प्रॉब्लम मतलब क्या है, परसेंटेज ऑफ रिटर्न, बराबर है। जैसे सपोज एग्जांपल, एक सेलर है जिसको मैं एक ऑफर दिया हूं कि अगर तूने तेरे पास जो भी चीज है उसका 10,000 तक सेल किया तो मुझे, मैं तुझे 10% कमीशन दूंगा। 20,000 तक सेल किया तो बीच वाले जो 10 to 20 है उसमें 15% कंसेशन दूंगा, 15% प्रॉ ये दूंगा, मार्जिन दूंगा। 25,000 से ज्यादा सेल किया तूने तो उसके ऊपर तुमको मैं 50% ये दूंगा, कंसेशन दूंगा। अब क्वेश्चन ये है कि सपोज जो सेल्समैन था उसने सपोज एक महीने में 80,000 का सेल किया तो फिर उसको कितना प्रॉफिट मिलेगा या उसको कितना कंसेशन मिलेगा, उसको कितना प्राइस मिलेगा, बराबर है। तो ये जो प्रॉफिट लॉस के प्रॉब्लम्स होते हैं ना उसको एक्चुअल में कैसे टेस्ट करते हैं, राइट। जैसे बैंक और बैंक के रेट ऑफ इंटरेस्ट के प्रॉब्लम्स रहते हैं उनको कैसे टेस्ट किया जाता है, या देखो अभी शेयर मार्केट में कोई कोई कंपनी जो रहती है वो डिविडेंड देती है तो
मेरा मेरा कंपनी है, मेरे कंपनी के शेयर्स तो 50,000 लोगों ने लिए हुए हैं, बट 50,000 लोगों ने थोड़ी सेम प्राइस पे लिए हुए हैं, या 50,000 लोगों को थोड़ी सेम प्रॉफिट हुआ है, या 50,000 लोगों ने थोड़ी सेम अमाउंट के लिए हुए, नहीं ना। तो जब मेरे को प्रॉफिट होगा तो मैं डिसाइड करूंगा कि मेरे जो स्टेक होल्डर्स है, शेयर होल्डर्स है, उनको क्या प्रपोर्शन में कितने पर, सबको तो सेम नहीं दूंगा डिविडेंड, तो वो कैसे। तो ऐसे जो प्रॉब्लम्स होते हैं ना, उसके लिए ये है आपका प्रॉफिट प्रॉब्लम, ठीक है। तो ये तीनों प्रॉब्लम अपन कंसिडर करेंगे यूनिट टेस्टिंग, और यूनिट टेस्टिंग में ज्यादा बताने की जरूरत नहीं, आपको पता है व्हाट इज यूनिट टेस्टिंग। इन यूनिट टेस्टिंग आपने बचपन में पढ़ा है, इन यूनिट टेस्टिंग क्या होता है, क्यों करते हैं, क्यों करते हैं यूनिट टेस्टिंग। एज द नेम इंप्लाइज, यूनिट इज कॉल्ड एज मॉड्यूल और कंपोनेंट टेस्टिंग। सो क्यू पिक्चर में आया यूनिट टेस्टिंग, सॉफ्टवेयर एज अ होल इज वेरी बिग एंटिटी, बराबर है, एंड इट इज ऑफन डिफिकल्ट टू टेस्ट द एंटायर सॉफ्टवेयर एज अ होल। सो व्हाट वी डू इज डिवाइड द एंटायर सॉफ्टवेयर इनटू स्मॉलेस्ट मॉड्यूल कॉल्ड एज यूनिट एंड टेस्ट ईच एंड एवरी यूनिट सेपरेटली टू एंश्योर दैट इट इज वर्किंग प्रॉपरली और नॉट। And once you confirmed with the unit testing, once the unit testing, once all the independent module, when once all the individual module is working properly, when all the units are tested separately properly, then only you're supposed to perform integration testing. Integrate them either in bottom up fashion or top down fashion as per the described in the design document. मतलब एक बार आपने सॉफ्टवेयर के सारे यूनिट मॉड्यूल कंपोनेंट चेक कर लिए सक्सेसफुली, देन यू नीड टू इंटीग्रेट देम। आपको इंटीग्रेशन करना पड़ेगा, कैसे आप नहीं डिसाइड करेंगे, चेक द डिजाइन डॉक्यूमेंट। डिजाइन डॉक्यूमेंट में इफ द इंटीग्रेशन इज टॉप डाउन फैशन, यू सपोज टू स्टार्ट विद द मॉड्यूल इंटीग्रेशन इन टॉप डाउन फैशन। इफ इट इज इन बैकवर्ड डायरेक्शन या बॉटम ऑफ फैशन, देन आपको बॉटम अप इंटीग्रेशन करना पड़ेगा, बिकॉज द अल्टीमेट टारगेट ऑफ डेवलपर इज पूरा सॉफ्टवेयर एज अ एक इंडिविजुअल, एक पूरा सॉफ्टवेयर एज अ होल काम करना चाहिए। तो जब यूनिट टेस्टिंग हो जाएगा, इंटीग्रेशन होता है, इंटीग्रेशन हो जाएगा, आप सिस्टम टेस्टिंग करते हो, एक्सेप्टेंस टेस्टिंग करते हो। यहां यूनिट टेस्टिंग में आपको पढ़ना है इंडिपेंडेंट पाथ टेस्टिंग क्या होता है। जब आप एक सिंगल यूनिट की बात करोगे तो उसमें कितने इंडिपेंडेंट रास्ते हैं, क्या सारे इंडिपेंडेंट रास्ते करेक्टली काम करते हैं। मतलब इन यूनिट टेस्टिंग में आपको हर मॉड्यूल के ऊपर कौन सा टेस्टिंग परफॉर्म करना है, वो आपको यूनिट में पढ़ना है। आपको यूनिट में पढ़ना है बाउंड्री वैल्यू एनालिसिस, हर एक सॉफ्टवेयर अपने एक्सट्रीम बाउंड्री पे कैसा काम करता है, ये तीनों प्रॉब्लम का बाउंड्री टेस्टिंग कैसे होता है, एक चौथा छोटा भी प्रॉब्लम है जिसको टेम्परेचर प्रॉब्लम बोलते हैं, वो कैसे चेक होता है, अपने एक्सट्रीम बाउंड्री पे चेक कैसे करने का। इक्विवेलेंस पार्टीशनिंग टेस्टिंग भी होता है इन प्रॉब्लम के ऊपर, अपने को वो भी लेना यूनिट टेस्टिंग में, ठीक है। डिसीजन टेबल टेस्टिंग नया फंडा है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छा फंडा है। मतलब इररिस्पेक्टिव ऑफ सॉफ्टवेयर, अगर आपको डिसीजन समझ में आया, एक प्रॉब्लम लूंगा मैं डिसीजन का, चाहिए तो ट्राइंगल का, बराबर, अगर आपके पास डिसीजन टेबल है तो आप सिर्फ इनपुट दोगे ना यूजर से, तो भी डिसीजन टेबल में देख के बता सकते हैं, अच्छा ये इनपुट है, मतलब ये एक्सपेक्टेड आउटपुट आना चाहिए, चल रन कर देख करो एक्चुअल एग्जैक्ट आउटपुट क्या आ रहा है, ये एक्सपेक्टेड है, ये एक्चुअल है, इज इट मैचिंग, सॉफ्टवेयर परफेक्ट, नॉट मैचिंग, सॉफ्टवेयर फेल। तो ये सब अपने को यूनिट टेस्टिंग में पढ़ना है। अब नेक्स्ट आएगा आपका चौथा मॉड्यूल, दैट इज सॉफ्टवेयर वेरिफिकेशन। कानन बनाएगा? यस यस बेटा, क्या हुआ? क्या हुआ बीच में? ठीक है चलो, मॉड्यूल नंबर 4 इज सॉफ्टवेयर वेरिफिकेशन एंड वैलिडेशन मॉडल। तो देखो यहाँ, इसको वी टेस्ट मॉडल बोलते हैं। अब ये वी टेस्ट मॉडल कैसा होता है, मुझे डायग्राम निकालना पड़ेगा, स्क्रीन लग गई है। देखो अभी यहाँ वी मॉडल कैसे बनता है, वी मॉडल, और अपन ने जो प्रोसेस मॉडल पढ़े इसके पहले और वी मॉडल में क्या फर्क है, फटाफट डायग्राम बना के लेता हूं। चलो ये आएगा आपका फर्स्ट फेज, आएगा आपका सेकेंड,
थर्ड बराबर ये आएगा आपका फोर्थ ये आएगा आपका वी ठीक है देखो ऐसा ये वी शेप है दिस इज वी मॉडल यहाँ फर्स्ट फेज इज रिक्वायरमेंट एनालिसिस ठीक है सेकंड इज सिस्टम डिजाइन देन आर्किटेक्चरल डिजाइन नेक्स्ट इज मॉड्यूलर डिजाइन देन कोड कोड पे यूनिट टेस्टिंग और यहां आएगा आर्किटेक्चर ना मतलब इंटीग्रेशन देन नेक्स्ट आएगा सिस्टम डिजाइन आएगा सिस्टम टेस्टिंग एंड लास्ट इज रिक्वायरमेंट दैट इज एक्सेप्टेंस ठीक है अब ये कनेक्टेड है ठीक है एक्सेप्टेंस टेस्टिंग है तो वी रिक्वायर टेस्ट केसेस तो इट इज एक्सेप्टेंस टेस्ट डिजाइन सिस्टम टेस्टिंग है तो आएगा सिस्टम टेस्ट डिजाइन इंटीग्रेशन है तो आएगा इट इज इंटीग्रेशन टेस्ट डिजाइन यूनिट है तो इधर आएगा यूनिट टेस्ट डिजाइन करेक्ट है हाँ यस हो गया डायग्राम अब नेक्स्ट अब इधर देखो दिस इज कॉल्ड एज वी मॉडल चलो पूरा नहीं लिखा मैंने ये जो है ना ये फ्लो क्या है और ये फ्लो क्या है ये इंपॉर्टेंट है ये फ्लो क्या है रिक्वायरमेंट एनालिसिस सिस्टम डिजाइन आर्किटेक्चरल डिजाइन मॉड्यूलर डिजाइन कोडिंग दिस इज कॉल्ड एज सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट फेजेस right and this is what is levels of testing ठीक है इस जो डायग्राम है ये डायग्राम को आप दो तरीके से पढ़ सकते हो पहला जैसे मैंने एरो निकाला हुआ है रिक्वायरमेंट एनालिसिस कोडिंग देन कोडिंग टू एक्सेप्टेंस टेस्टिंग हॉरिजॉन्टल पढ़ना है तो भी पॉसिबल है रिक्वायरमेंट एनालिसिस acceptance testing मैं दोनों का मीनिंग बता देता हूँ चलो पहला what are the software development phases पहला requirement analysis ज़्यादा बात करने की ज़रूरत नहीं आपको पता है requirement analysis में क्या होता है developer customer से requirements लेता है then system design बराबर then it is architectural design modular design then actual coding starts जब कोडिंग स्टार्ट्स होता है तो जब सॉफ्टवेयर एज अ होल व्हाट इज बेसिक डेफिनेशन ऑफ सॉफ्टवेयर इट इज अ सेट ऑफ प्रोग्राम्स It is a set of programs which are executed sequentially to get the desired output, required result. So, bhai, software is a collection of programs. So, unit matlab kya? Single program is considered as a single unit. करेक्ट है तो जब प्रोग्राम आप लिखते हो तो प्रोग्राम को आप चेक भी करते हो ये चेक करने के लिए उसमें कोई एरर फेल्योर फॉल्ट है ही नहीं तो जब आप कोडिंग करते हो आप यूनिट टेस्टिंग करते हो यूनिट टेस्टिंग के बाद सारे मॉड्यूल को कंबाइन करते हो इन द इंटीग्रेशन टेस्टिंग वंस इट इज कंबाइंड आप सिस्टम टेस्टिंग करते हो सिस्टम टेस्टिंग हो गया मतलब लाइव सिस्टम पे डिप्लॉय करते हो और चेक करते हो देखो कैसे बहुत बार क्या होता है सॉफ्टवेयर एज अ इंडिविजुअल मॉड्यूल इज वर्किंग प्रॉपरली इंटीग्रेशन इज आल्सो प्रॉपर
सिस्टम टेस्टिंग का मतलब क्या है, सिस्टम टेस्टिंग इसके मेरे पास जब अपन डिटेल में जाएंगे ना चैप्टर में तो बहुत अच्छे अच्छे एग्जांपल है और आपको बहुत धमाल समझ में आएंगे। आपको छोटा सा बता देता हूँ, इधर देखो सिस्टम टेस्टिंग इसमें जनरली क्या क्या होता है या कैसे टेस्टिंग होते है? देखो कभी कभी क्या होता है, सॉफ्टवेयर के कंपोनेंट और प्रोग्राम बराबर काम करते हैं, राइट, एज अ होल सॉफ्टवेयर भी बराबर काम करता है, बट जब उसको डिप्लॉय करने की बारी आती है, जब वो एक्चुअल मशीन पे लोड करने की बारी आती है ना, तो सॉफ्टवेयर को तो रिसोर्सेस चाहिए, कंपैटिबिलिटी चाहिए विद द सिस्टम स्पेसिफिकेशन, विद द रिक्वायर्ड ओएस, विद द रिक्वायर्ड सॉफ्टवेयर, विद द रिक्वायर्ड हार्डवेयर, क्योंकि किसी भी एप्लीकेशन को रन करने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर रिक्वायर्ड एंड हार्डवेयर रिक्वायर्ड ये तो चाहिए रहता है। तो मेरा सॉफ्टवेयर एज अ होल जो मैंने डेवलप किया वो परफेक्ट है, राइट, बट हार्डवेयर के साथ कंपैटिबल नहीं है, बराबर हो सकता है जो सपोर्टिव फाइल्स या सपोर्टिव सॉफ्टवेयर चाहिए उसके साथ कंपैटिबिलिटी के इश्यूज आएंगे, ओएस के साथ कंपैटिबिलिटीज के इश्यूज आएंगे। तो भले मेरा सॉफ्टवेयर एज अ होल इंडिविजुअल बराबर है बट जब सिस्टम पे लोड होगा तब इशू नहीं आने चाहिए, उसके लिए सिस्टम टेस्टिंग करते हैं। इसके लिए सिस्टम टेस्टिंग के अंदर बिहेवियरल टेस्टिंग, परफॉर्मेंस टेस्टिंग, लोड टेस्टिंग, स्ट्रेस टेस्टिंग, स्मोक टेस्टिंग, ये सब टॉपिक्स है, ये सब टाइप्स है सिस्टम टेस्टिंग के जो सिस्टम टेस्टिंग में चेक करते हैं, राइट। जैसे अब मेरे को व्हीकल बनाना है, व्हीकल में बहुत सारे पार्ट्स होते हैं जो अपने को दिखते हैं और जो अपने गरीब लोगों को समझते हैं, मैं बता देता हूँ जो मेरे को समझते हैं क्योंकि मेरे को ऑटोमोबाइल में ज्यादा समझता नहीं है तो मैं गरीब हूँ, तो जो अपने को समझता है उसमें क्या है, एक तो व्हील है, बराबर, करेक्ट, एक तो इंजन जो अपने को वर्ड पता है, एक तो कांच लगती है अपने को पता है, बराबर, ग्लास जिसको बोलते हैं, उसके बाद स्टीयरिंग कंपोनेंट लगता है, उसके बाद सीट दिखता है, उसके बाद कार की बॉडी दिखती है, तो जो भी कंपोनेंट अपने को एक व्हीकल में कार में दिखते हैं, ऑब्वियसली मुझे बताओ कार है बीएमडब्ल्यू या मर्सिडीज, अब मर्सिडीज व्हील तो नहीं बनाता ना, बीएमडब्ल्यू व्हील तो नहीं बनाता ना, बराबर है कि नहीं, अरे हाया नहीं, यस बराबर, इसका मतलब जो कंपोनेंट यूज किए है ना सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में वो तो कंपोनेंट अलग अलग जगह से आए हुए है ना, तो जब कंपोनेंट एज अ इंडिविजुअल अलग अलग जगह से आए हैं तो जहां से टायर, जैसे एमआरएफ का टायर लिया, तो जब एमआरएफ टायर प्रोड्यूस करती है तो हर टायर के सारे पैरामीटर चेक करती है तभी तो डिप्लॉय होगा ना बाहर टायर, तो चलो सारे टायर ले लिए उसने, तो वैसे ही से एग्जांपल एक्स वाई जेड मैन्युफैक्चरिंग कंपनी व्हीकल की, उसने सारे कंपोनेंट लिए एंड सब इंटीग्रेट कर दिए, बट जब किक स्टार्ट लगा रहा हूं तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है, या गाड़ी स्टार्ट हो रहा है व्हील घूम नहीं रहे हैं, बराबर है, अरे हाँ या नहीं, मतलब मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, करेक्ट है। तो यह इम्पोर्टेंट क्या है, इंटीग्रेशन प्रॉपर होना चाहिए, राइट, बट इंटीग्रेशन के बाद जो सिस्टम है ना लाइव एग्जीक्यूशन जिसको बोलते हैं वो भी प्रॉपर होना चाहिए। तो ये सारे कंपैटिबल पैरामीटर्स जो होते हैं ना वो आप सिस्टम टेस्टिंग में चेक करते हैं, एंड वंस द सॉफ्टवेयर इज डिप्लॉयड टू द सिस्टम इट इज वर्किंग प्रॉपरली, सिस्टम पे बराबर काम करता है, देन फाइनली आती है कस्टमर की बारी, एक्सेप्टेंस टेस्टिंग, बराबर है, यहाँ आपका अल्फा टेस्ट, बीटा टेस्ट, और यहाँ कस्टमर चेक करता है कि जो भी प्रोडक्ट है, जो भी सॉफ्टवेयर है डेवलप किया हुआ है वो मेरे रिक्वायरमेंट को सेटिस्फाई करता है कि नहीं, अगर मेरे रिक्वायरमेंट को सेटिस्फाई करेगा एक्सेप्टेड, अदरवाइज रिजेक्टेड। तो ये ऐसे मैंने पढ़ा, ऐसे पढ़ा वी, अब ऐसा पढ़ना होगा तो मैं बोलूंगा रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन एंड एक्सेप्टेंस टेस्टिंग इनमें क्या रिलेशन है, अब बीच मैंने बताया एक्सेप्टेंस टेस्टिंग में एंड यूजर कस्टमर क्या करता है, चेक करता है मेरे को जो रिक्वायरमेंट चाहिए या मेरा जो रिक्वायरमेंट है वो सॉफ्टवेयर फुलफिल करता है कि नहीं, वो उसको कहां से मिलेगा, रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन। सिस्टम टेस्टिंग अभी बताया ना, बराबर है कि नहीं, वो किससे बनाएगा टेस्ट केसेस, डिजाइन से, बिकॉज सिस्टम टेस्टिंग में क्या होता है चेक करते हैं एज पर डिजाइन एग्जीक्यूशन होता है कि नहीं, बराबर। इंटीग्रेशन टेस्टिंग आर्किटेक्चरल में क्या होता है भाई, कंपोनेंट एक के ऊपर एक ना, अरे आया नहीं, तो वो इंटीग्रेशन टेस्टिंग करते हैं।
मॉड्यूलर, मॉड्यूलर का मतलब क्या होता है, यूनिट इज ऑल्सो कॉल्ड एज मॉड्यूल बेस्ड टेस्टिंग, कंपोनेंट बेस्ड टेस्टिंग। तो जब मॉड्यूलर डिजाइन आप टेस्ट करोगे तो आप यूनिट टेस्टिंग से कर सकते हो, या ड्यूरिंग यूनिट टेस्टिंग व्हाट यू सपोज टू चेक द मॉड्यूलर डिजाइन। अरे भाई आपको यूनिट टेस्टिंग कैसे पता चलेगा कि सॉफ्टवेयर में 10 मॉड्यूल है, 10 मॉड्यूल में से ड्राइवर कौन से, स्टब कौन से, ड्राइवर स्टब क्यों चाहिए, क्योंकि ड्राइवर के पास होगा ना टेस्ट केस स्टब को टेस्ट करने के लिए, तो वो तुमको मॉड्यूलर डिजाइन से पता चल सकते हैं। ऐसे भी डिपेंडेबिलिटी है और ये फ्लो है, करेक्ट है। अब बेसिक डिफरेंस क्या है, दिस इज कॉल्ड एज वी मॉडल, बराबर ना। तो वी मॉडल वेरिफिकेशन वैलिडेशन में क्या डिफरेंस है, दिस इज वी मॉडल, करेक्ट है। अब मुझे बताओ कि वेरिफिकेशन एंड वैलिडेशन में सिंपल क्या डिफरेंस है। वेरिफिकेशन वैलिडेशन में मुझे जो सिंपल डिफरेंस लगता है वो ये है कि वेरिफिकेशन इज अ स्टैटिक टेस्टिंग टेक्निक, वेरीफाई करना है आपको, इट इज अ स्टैटिक टेस्टिंग टेक्निक। अगर प्योर फॉर्म में बोलने जाएंगे तो मैं बोलूंगा वेरिफिकेशन इन्वॉल्व्स स्टैटिक एनालिसिस टेस्टिंग, दैट इज रिव्यू, वॉक थ्रू और इंस्पेक्शन। दीज आर द मेथोडोलॉजी, या दीज आर द मेथड्स, दीज आर द टाइप्स ऑफ टेस्टिंग कंडक्टेड इन द स्टैटिक टेस्टिंग टेक्निक। सो वेरिफिकेशन इन्वॉल्व्स स्टैटिक टेक्निक डन विदाउट the execution, the static है मतलब without the execution, बराबर है। Whereas जो validation है, it is a dynamic testing technique जहाँ आप functional requirement, non-functional requirement, white box testing, black box testing ये सारे type के testing कर लेते हो, इधर validation में। तो verification static है, validation dynamic है। पहले verification होगा, फिर validation होगा। validation में पहले बोलने का, वेरिफिकेशन के बाद वैलिडेशन होगा। वेरिफिकेशन में बोलने का, वैलिडेशन के पहले होगा, करेक्ट है, यस। अब सिंपल एग्जांपल देता हूं मैं आपको वेरिफिकेशन वैलिडेशन का, एकदम सिंपल एग्जांपल, आप जिसको नॉन टेक्निकल बोलो बट आपको कंसेप्ट समझेंगे, क्योंकि मैं डिफरेंस बताने जा रहा हूं तीन तीन, और वो डिफरेंस एग्जाम्पल से क्लियर हो जाए। एग्जाम्पल है, आपका भी एग्जाम हुआ सेम फाइव का, यस यस सर। अच्छा, कैसा एग्जाम हुआ, ऑब्जेक्टिव टाइप? यस यस, सारे क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप, यस। ओके ठीक, अब मुझे बताओ, एक सेकेंड है जरा, चार्ज कर लो, एक सेकेंड। यस, चलो एग्जाम हुआ आपका ऑब्जेक्टिव टाइप, बराबर, यस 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 सर। प्री कोविड एग्जाम कैसे होता था, सब्जेक्टिव टाइप, यस सर। अब दिस इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन वेरिफिकेशन एंड वैलिडेशन। एग्जाम में नहीं लिखने का बाबा, बट पहला बोल रहा मैं, हाँ तो तुम एग्जाम में लिखेंगे ना, उधर मार्क्स नहीं मिलेंगे, तुम बोलेंगे सर आपने बताया एग्जाम में लिखा, मार्क्स नहीं मिला। एग्जाम्पल ये जो बता रहा है, ये एग्जाम मैंने पहले बोला नॉन टेक्निकल है, बट इससे जो पॉइंट निकलते हैं ना बेटा, वो एग्जाम में लिखेंगे, ठीक है। अब देखो यहां लिखता हूं मैं वेरिफिकेशन, वेरिफिकेशन मतलब एमसीक्यू टाइप एग्जाम, एंड वैलिडेशन मतलब डिस्क्रिप्टिव टाइप एग्जाम, बराबर। अब ये एग्जाम्पल नहीं लिखने का एग्जाम है, बट इससे अपने को जो पॉइंट चाहिए ना डिफरेंस के, वो तीन तीन चार चार पॉइंट मिलते। कैसे, जैसे अब ये मोड में चल रहे हैं उन कोविड की वजह से, वैलिडेशन मोड में, डिस्क्रिप्टिव टाइप एग्जाम में। अब मुझे बताओ सॉरी मैंने उल्टा लिखा बेटा, वेरिफिकेशन इज अ डिस्क्रिप्टिव टाइप एग्जाम एंड वैलिडेशन इज एमसीक्यू टाइप। सॉरी बेटा मैं उल्टा लिखा, एक सेकेंड चेंज कर लेता, दो सेकेंड में।
2 seconds में चेंज कर। यस तो मैंने आपको क्या बताया, फर्स्ट इज अ वेरिफिकेशन। वेरिफिकेशन मतलब इट इज डिस्क्रिप्टिव टाइप एग्जाम एंड वैलिडेशन। वैलिडेशन इज अ ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम, मतलब जिसको आप एमसीक्यू बोलते हो। करेक्ट है। अब इंटेंशन क्या है? इंटेंशन ये है कि डिफरेंस चाहिए मुझे। तो डिफरेंस क्या है इन दोनों में? अब वैलिडेशन की पहली बात करेंगे, वेरिफिकेशन किसकी भी बात करो चलेगा। अब मुझे बताओ, जब प्री कोविड जो एग्जाम था डिस्क्रिप्टिव टाइप का, मतलब एक्चुअल एग्जाम, वो वेरिफिकेशन टाइप का था, वो डिस्क्रिप्टिव टाइप का एग्जाम था। अब मुझे बताओ, पॉइंट नंबर वन, उसका पेपर चेक करना है, पेपर सेट करना है, बराबर, और पेपर चेक करना है, तो ये टीचर का ही काम है क्या? कोई भी कर सकता है? जल्दी जल्दी आंसर दो, जल्दी जल्दी आंसर। हाँ सर, जो टीचर जो सब्जेक्ट पढ़ाते हैं उनका मतलब काम है। करेक्ट है, मतलब डिस्क्रिप्टिव एग्जाम का पेपर सेट करना और डिस्क्रिप्टिव एग्जाम का पेपर चेक करना, उसके लिए जो पर्सन है उसने वो सब्जेक्ट पढ़ाया हुआ होना कंपलसरी है, मतलब उसको सब्जेक्ट का नॉलेज होना चाहिए, अदरवाइज वो डिस्क्रिप्टिव पेपर चेक नहीं कर सकता। नंबर एक पॉइंट समझो, नंबर एक पहला पॉइंट। हाँ, अब सेकंड पॉइंट, पहला पॉइंट बता दिया, सेकंड पॉइंट। अब सेकंड पॉइंट क्या है? चलो, टीचर होना चाहिए, समझ में आ गया। अब सेकंड पॉइंट, पॉइंट नंबर टू, पॉइंट नंबर टू ये है कि सपोज डिस्क्रिप्टिव टाइप एग्जाम में आपको 80 मार्क का पेपर आपने लिखा था और आपने बहुत अच्छा पेपर लिखा था, आपको लग रहा था कि आपको कम से कम 60 मार्क्स आने चाहिए, बट आपका रिजल्ट आया और आपको आ गए 45 मार्क्स, बराबर, आपको लगता था मुझे 60 आएंगे कम से कम, बट आए 45। आप रीवैल्यूएशन में डालेंगे क्या पेपर? डाल सकते थे क्या? जिसको आप रीचेकिंग बोलते हो, डाल सकते थे क्या? वेरिफिकेशन वाले में सर डाल सकते हैं, डाल सकते हैं ना, डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्टिव में डाल सकते हैं, बराबर ना। अच्छा, अगर सपोज चलो मैंने एग्जाम लिया और मैंने 10 मार्क का क्वेश्चन पूछा है, आपने 2 पेज का आंसर लिखा और मैंने आपको 10, आपको लगता है आपने परफेक्ट लिखा, मैंने आपको 10 में से 7 मार्क दिया, तो क्या आप मुझे पूछ सकते हैं कि नहीं कि सर मुझे तो लगता है मैंने पूरा आंसर करेक्ट लिखा, फिर आपने 10 में से 7 क्यों दिया? पूछ सकते कि नहीं? हाँ। अच्छा, मैं आपको एक्सप्लेन कर सकता है कि नहीं कि 10 मार्क में क्या क्या पॉइंट एक्सपेक्टेड थे, तुमने क्या उसके लिए 7 दिया, तुमने क्या नहीं लिखा उसके लिए 3 काटा, बराबर है? दिस इज सिनेरियो नंबर 1। सिनेरियो नंबर 2 आ जाओ, वैलिडेशन में, बराबर। अब मुझे बताओ, वैलिडेशन मतलब ऑब्जेक्टिव टाइप, जो एग्जाम अभी आपने कोविड में दिया हुआ है ऑब्जेक्टिव टाइप, उसका पेपर चेक करने के लिए टीचर होना जरूरी है क्या? ऑनलाइन था? नहीं सर। जरूरी है क्या? नहीं सर। मतलब मैं आपके SQA इस पेपर का एग्जाम पेपर, SQA पेपर का आंसर शीट ऑब्जेक्टिव का सेकेंड स्टैंडर्ड के बच्चे से चेक करवा के ले सकता हूं कि नहीं? हाँ, उसके पास अगर आंसर शीट है तो चेक कर। करेक्ट है कि नहीं? तो मेरे को वो फर्स्ट स्टैंडर्ड रहे या सेकंड स्टैंडर्ड रहे, मेरे को उसको बताना क्या है, बेटा ये देख ये मॉडल आंसर है,
वो मॉडल आंसर में देखेगा पहले का ऑप्शन सी करेक्ट है, बच्चे ने क्या लिखा है पहले का सी, चलो बराबर, दूसरे का भी है क्या, हाँ बट समझा, अरे यस और नो, मतलब पहला बेसिक डिफरेंस क्या है, पहला बेसिक डिफरेंस क्या है, फॉर वेरिफिकेशन, टू परफॉर्म वेरिफिकेशन और द टीम मेंबर्स प्रेजेंट इन द वेरिफिकेशन, जो प्रेजेंट रहते हैं जो वेरिफिकेशन करते हैं, डोमेन नॉलेज इज रिक्वायर्ड, वेरिफिकेशन बोल रहा हूं मैं, डोमेन नॉलेज इज रिक्वायर्ड, बराबर। नंबर दूसरा पॉइंट मैं बोलता हूं, नो डोमेन नॉलेज, नो डोमेन नॉलेज इज रिक्वायर्ड ड्यूरिंग वैलिडेशन, बराबर। क्यों? क्योंकि वैलिडेशन में सॉफ्टवेयर को एग्जीक्यूट करना है और चेक करना है कि ये रिक्वायरमेंट सॉफ्टवेयर सेटिस्फाई करता है, हाँ तो ओके, नहीं तो रिजेक्ट, करेक्ट है। तो वेरिफिकेशन में डोमेन नॉलेज रिक्वायर्ड है, वैलिडेशन में डोमेन नॉलेज रिक्वायर्ड नहीं है। दूसरा सेकंड पॉइंट, वेरिफिकेशन में देयर इज नो फीडबैक मैकेनिज्म इज इन्वॉल्व, वेरिफिकेशन में फीडबैक मैकेनिज्म इज इन्वॉल्व बट वैलिडेशन में देयर इज नो फीडबैक मैकेनिज्म। जैसे अगर ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जाम आप दोगे, बराबर है, 80 मार्क का एग्जाम, आपको लगता है मेरे को 70 मार्क आने चाहिए थे, लेकिन रिजल्ट आया आपको 50 मार्क आया, अब रिवेल में डाल सकते हैं क्या? नहीं, कोई मैकेनिज्म नहीं है, क्योंकि वो ऑटो चेक होता है। मतलब ऑटो चेक क्यों होता है? क्योंकि एग्जाम गूगल फॉर्म पे, माइक्रोसॉफ्ट फॉर्म पे, बराबर है, होती है, जहां क्वेश्चन पेपर के साथ उसका आंसर शीट भी मैप्ड रहता है। तो जब तुम टिक करके सबमिट करते हैं और रिजल्ट ऑटो जनरेट हो जाता है कि कितने आंसर करेक्ट है कितने आंसर रॉन्ग है, तो वहां कोई भी फीडबैक मैकेनिज्म नहीं है। अच्छा, तीसरा पॉइंट है, वेरिफिकेशन के लिए नो चेकलिस्ट मैकेनिज्म, वेरिफिकेशन के लिए नो चेकलिस्ट, क्यों रे? क्योंकि अगर पेपर चेक करना है ना वेरिफिकेशन में, तो टीचर ही है, टीचर को क्यों चेकलिस्ट चाहिए, जरूरत ही नहीं। बट वैलिडेशन में चेकलिस्ट इज रिक्वायर्ड, क्यों? वैलिडेशन बिना चेकलिस्ट का होता ही नहीं है, अंडरस्टूड? तो तीन पॉइंट मैंने बताया, पहला वेरिफिकेशन में डोमेन नॉलेज इज मस्ट, वैलिडेशन में डोमेन नॉलेज नॉट रिक्वायर्ड, सेकेंड वेरिफिकेशन में चेकलिस्ट की जरूरत नहीं है, वैलिडेशन में चेकलिस्ट की जरूरत है, नंबर तीसरा वेरिफिकेशन में, बोलो, वेरिफिकेशन में मैंने बताया चेकलिस्ट की जरूरत नहीं है, डोमेन नॉलेज होना चाहिए और फीडबैक मैकेनिज्म भी है, वैलिडेशन में कोई फीडबैक मैकेनिज्म नहीं रहेगा, अंडरस्टूड? वेरिफिकेशन स्टैटिक मेथोडोलॉजी है, वैलिडेशन डायनामिक है। वेरिफिकेशन में कौन से टेक्निक यूज करते हैं? रिव्यू, वॉक थ्रू, इंस्पेक्शन। वैलिडेशन में क्या होता है? फंक्शनल, नॉन फंक्शनल टेस्टिंग, ब्लैक बॉक्स टेस्टिंग एंड व्हाइट बॉक्स टेस्टिंग, करेक्ट है? तो ये बेसिक डिफरेंस वेरिफिकेशन वाले, मतलब एक्चुअल अपने SQA की शुरुआत ही यहां से होती है सब्जेक्ट की, कि व्हाट इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन ट्रेडिशनल सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट मॉडल एंड वी मॉडल। तो पता चलता है भाई वी मॉडल में तो टेस्टिंग जरूरी है, फिर जब टेस्टिंग पे जाते हैं तब क्वालिटी पे जाएगा, बिकॉज SQA सॉफ्टवेयर एक्ट, सॉफ्टवेयर क्वालिटी अश्योरेंस इज द लास्ट एक्टिविटी टू बी कैरिड आउट इन द सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल। मतलब अल्टीमेटली कोई भी सॉफ्टवेयर डेवलपर हमेशा यही सोचेगा कि मेरे सॉफ्टवेयर को क्वालिटी सॉफ्टवेयर बोलना चाहिए, तब वो क्वालिटी के सर्टिफिकेशन कौन से है वो भी अपन पढ़ेंगे, जैसे ISO सर्टिफिकेशन, बराबर है, मतलब इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन जो सर्टिफिकेशन देती है वो वर्ल्ड वाइड वैलिड है। अगर तुम्हारे पास ISO है, तुम्हारे पास ISI है, जो ये क्वालिटी के प्रोफेशंस है, क्वालिटी के प्रोफेशनल सर्टिफिकेट्स है, ये अगर आपके पास है तो आप पे कोई शक नहीं करता, आपका डेवलपमेंट क्वालिटी है, आपका प्रोसेस क्वालिटी है, आपका अप्रोच क्वालिटी है, बराबर है। जैसे अभी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स के बारे में बात करेंगे तो NAC बॉडी होता है, मतलब नेशनल एक्रेडिटेशन बॉडी होता है, करेक्ट है? मतलब क्या है ये कि एक स्टैंडर्ड है, अगर उससे आप मैप करोगे खुद को एंड वो क्वालिटी सर्टिफिकेट अचीव करोगे, तो आपके प्रोसेस में, आपके डेवलपमेंट में क्वालिटी है,
करेक्ट है, तो आपको एक्सप्लिसिटली किसी को बताना की जरूरत नहीं है कि दिस इज अ क्वालिटी प्रोडक्ट, पता है ISO सर्टिफाइड है मतलब क्वालिटी प्रोडक्ट है, ठीक है। एंड क्वालिटी सॉफ्टवेयर में ये कैरेक्टरिस्टिक्स है कि सॉफ्टवेयर को क्वालिटी सॉफ्टवेयर तब बोलेंगे जब वो हमेशा, मैंने बताया 4 बजे, एरर फ्री, बग फ्री, डिफेक्ट फ्री, फॉल्ट फ्री, फेल्यूर फ्री परफॉर्मेंस देगा। एंड ये सब कहाँ चेक करेंगे? टेस्टिंग में। तो ये ऐसा लिंक है, समझा? अंडरस्टूड? तो इसीलिए वी मॉडल इंपॉर्टेंट था। अब नेक्स्ट तुम जाएंगे, ये सब इधर पढ़ना अपने को फिफ्थ में। एंड भाई जो फिफ्थ मॉड्यूल है, फोर्थ में पढ़ना था अपने को वेरिफिकेशन वैलिडेशन, जो फिफ्थ है अपना, दैट इज द लेवल ऑफ टेस्टिंग। लेवल ऑफ टेस्टिंग अभी मैंने बता दिया, वी मॉडल देखो, यूनिट टेस्टिंग, इंटीग्रेशन टेस्टिंग, सिस्टम टेस्टिंग, एक्सेप्टेंस टेस्टिंग, और मैंने बाजू में लिखा था दे आर नथिंग बट लेवल्स ऑफ टेस्टिंग। एंड यहाँ लेवल्स ऑफ टेस्टिंग एंड स्पेशल टेस्टिंग में, अपन स्पेशल टेस्टिंग में ऐसे सारे टेस्ट है जो ट्रेडिशनल में अपन नहीं करते, ट्रेडिशनल टेस्टिंग में नहीं करते, जैसे ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड टेस्टिंग, GUI बेस्ड टेस्टिंग, बराबर, कंट्रोल स्ट्रक्चर बेस्ड टेस्टिंग, क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर टेस्टिंग, तो वैसे सारे टेस्टिंग जो है वो किधर आते हैं? स्पेशल टेस्ट में। बहुत सारे टेस्टिंग है, अपने सिलेबस में चेक करोगे तो एक 12-15 टेस्टिंग है, बट उसमें से इंपॉर्टेंट कौन से है? GUI टेस्टिंग, कंपैटिबिलिटी टेस्टिंग, सिक्योरिटी टेस्टिंग, इंस्टॉलेशन टेस्टिंग, यूजेबिलिटी टेस्टिंग, डॉक्यूमेंटेशन टेस्टिंग, वेब एप्लीकेशन टेस्टिंग एंड क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चरल टेस्टिंग। अंडरस्टूड? तो ये आपको वेरियस स्पेशल टाइप्स ऑफ टेस्टिंग पढ़ना है, तो अगर इसको फोकस करेंगे तो मोर ऑफ अ टेस्टिंग विथ क्वालिटी, बिकॉज क्वालिटी का एक एस्पेक्ट है एरर फ्री, और वो चेक किया जाता है टेस्टिंग। अंडरस्टूड? अरे समझे? अरे समझे? यस सर। एनी डाउट? नहीं? नो सर। चलो ओके, तो आई होप दैट कि अभी ये जो मैंने बताया ब्रीफ इंट्रोडक्शन आपको अंदर क्या पढ़ना है डिटेल में आपको समझा होगा। एंड नेक्स्ट लेक्चर है अपना फिर, अब फॉर्चुनेटली बोलो अनफॉर्चुनेटली बोलो पता नहीं क्या समझना है, थोड़ा आप ही समझो। नेक्स्ट लेक्चर अपना 31st है, क्या 24 है ना शायद, फ्राइडे ना, तो 7 दिन के बाद। तो नेक्स्ट लेक्चर अपन मिलेंगे 31st को, लेक्चर सुनेंगे, थोड़ा जल्दी छोड़ूंगा मैं 31st टेस्ट के लिए, आपको भी ज्यादा टाइम रुकाऊंगा नहीं, आज तो मैंने लिया 5:50 तक, नेक्स्ट टाइम अपन 5:15-5:30 को ही छोड़ेंगे, बिल्कुल टेंशन मत लो, न्यू ईयर का सेलिब्रेशन करेंगे, राइट? चलो, थैंक यू अगर कुछ डाउट है, कुछ क्वेरी, कुछ पूछना है युक्ता? नो सर। पक्का? यस। जस्टिन, मुजास, प्रीश, ओम, प्रथम, नो डाउट, राजेश, नो सर, साहिल, समझ लगा? राजेश, अपूर्वा, किसी को कुछ डाउट है तो बोलो, नहीं तो चलो फिर, नमस्कार।